أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم The trials basically ایک تجربہ ہے یا یہ کہ کہہ لیں کہ ایک سوچ ہے جو کہ میری اپنی سوچ کی یعنی کہ مشاہبت کہہ لیں یا یہ کہ it basically reflects my thinking my thought process کہ in helping mankind and the people who are in need. The trials, again, basically, what it does is, it shows different methods, different techniques that are in process and in a trial basis, they are used on a variety of people who are basically subjects for us, jo subjects hain, aur unke upar use karke hum koshish karte hain ki koi ek aad, koi aisi technique paida kar le, جو کہ ایک پریکٹس کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں تھرو سوشل میڈیا تھرو آر اون یوٹیوب چینل یعنی کہ صوفی گارڈن چینل. ایسا کرنے کی ضرورت کیوں آئی ہے اگر یہ دیکھا جائے پوچھا جائے میرے سے کہ ایسا کرنے کی ضرورت کیوں آئی ہے. ضرورت اس کی یوں پیش آئی ہے کہ لمبی لمبی پڑھائیاں کی نہیں جاتی اب. اچھا اگر لمبی پڑھائی ہو تو لانگ ٹرم بھی ہوگی, لانگ ٹرم بھی نہیں کر سکتا آدمی, دنیا ہے فاسٹ موونگ یعنی کہ بیسیکلی اسمارٹ فون یعنی کہ اسمارٹ فون ڈیوائسیز ہے, لائف از بیکم اسمارٹ فون یعنی کہ اٹس بیسیکلی کوئک کہ جلدی انسٹنٹ رزلٹ ہو. مگر اگر یوٹیوب کے اوپر ایک ایسی میڈیٹیشن یا یہ کہ کوئی ایسا وظیفہ ڈال دیں کہ وہ سن لے اور کام دنوں میں ہو جائے پھر وہ بند کر دے, کیونکہ اس پہ اوپر بیسیکلی ہم نے ایز سچ جو ہے دیر از نو ریسٹرکشن سننے پہ, دیر از نو ریسٹرکشن سننے پہ, کوئی بھی کہیں سے سن لے, رولز فالو کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا, نہ کریں تو بھی چل جائے گا. بٹ یہ کہ ٹرائی کرنے میں کیا ہے, اگر کام ہو جاتا ہے اپنے پاکٹ میں اس کو یہ میرے پاکٹ میں ڈال کے چھپا کے رکھ لیں, کسی کو بتائے نہیں کہ میں نے یہ کیا, بولے بھائی ادھر سے جا کے دیکھ لو وہاں سے کام ہوتا ہے, اپنا کام نہ بتائے. بٹ دا مین تھنگ از کہ دا ٹرائلز از ٹرائنگ ٹو پروڈیوس سم تھنگ دیٹ بیکمز اے ریگولر پریکٹس وایا سوشل میڈیا اینڈ وایا یعنی کہ آر اون چینل صوفی گارڈن چینل. اب اگر یہ بولیں گے کہ جی یہ ہم ریسٹرکٹ کر رہے ہیں, یس یہ جو ٹرائل ہے یہ ریسٹرکٹڈ ہے ٹو صوفی گارڈن چینل, یہ باہر جا کے نہیں کر سکتے آپ, اگر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں تو بھی نہیں چلے گا کیونکہ اتنا تو کمانڈ اگر نہیں ہوتا تو پھر میں یہاں نہیں بیٹھا ہوتا ایسے اور میرے سامنے شہزاد بھائی نہیں ہوتے. یہ اتنا تو کمانڈ ہے, اتنا تو تصرف ہے یعنی کہ جہاز پہ ویل والی بات, ریسٹرکٹڈ ٹو دیز رولس پہلی چیز. دی ادر تھنگ از کہ میں ایک ہمبل ریکویسٹ کروں گا جتنے لوگ ہیں اس کو لیں, پروگرام دیکھیں یہ والا, اس کو ٹرائی کریں, لازمی نہیں ہے کہ میرے سے بات ہو, ٹرائی کریں اپنے مسائل کا حل ان جو ٹرائل والی پریکٹسز ہیں اس سے حل کرنے کی کوشش کریں. ابھی بھی آپ جو کسی کے پاس جاتے ہو, میرے پاس آتے ہو یا یہ کہ کسی پیر بابا یا بابو سادھو سنت کے پاس جاؤ, اس سے آپ کوئی وظیفہ یا کیا کہتے ہیں کوئی مانترا لیتے ہو پڑھنے کو یا کچھ بھی اٹھاتے ہو دیکھنے کو کرنے کو, عملیات کی بات بھی کر لو, کوئی عمل کرتے ہو, یو بیسیکلی یو آر ٹرائنگ دیٹ اینڈ اٹس اے ہٹ اینڈ مس اینڈ دس از ایگزیکٹلی دا سیم, دس از اے ہٹ اینڈ مس. بٹ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو اینڈ واٹ وی آر آل ٹرائنگ ٹو ڈو یعنی کہ شہزاد بھائی ہو گئے, گوہر بھائی ہو گئے, سسٹر زائرہ ہو گئیں اینڈ دا مینیجرز اینڈ اسسٹنٹ جتنے صوفی گارڈنس کے ساتھ منسلک والنٹیئر بھی ہیں, کہ کوئی ایسی چیز نکل آئے کہ عام عوام الناس جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکے اور فیض لے سکے اور وہ بھی مفت میں بغیر کچھ لیے جی, ویسے وہ آپ کا ڈیٹے کا خرچہ ہے, دیٹس ایز فار ایز اٹ گوز. دعا اور توجہ کی پوسٹ, وہ ایک ہماری ٹرائل تھی, وہ دو سال پہلے یا ڈیڑھ سال پہلے میں نے بنائی, اب اس کو یوٹیوب پہ شفٹ کیا ہے کسی وجہ سے. دیٹ از اے ٹیکنیک اینڈ دیٹ ورکس. ویسے نہیں کہ دو ہفتے میں اس کے اوپر ایک لاکھ کامنٹس آ جاتے, دیٹ از اے ٹیکنیک اینڈ دیٹ ورکس. دا سیم گوز وتھ دس. اس کے اندر دو ایک ٹیکنیکس ہیں جو ابھی تک پتہ چلی ہیں. دیکھیں ریسرچ جو ہے برسا برس کی ہوتی ہے, تو پیراسیٹامول ایجاد ہوئی تھی, ریسرچ جو ہے برسا برس کی ہوتی ہے تو پیراسیٹامول جو ہے ایجاد ہوئی تھی کہ یس پیراسیٹامول ڈز ورک. اور باقی میں شہزاد کو ان کروں گا اسی بات کے ساتھ کہ ریسرچ کے اوپر تھوڑی سی بات کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم. اور یس ریسرچ کی بات ہو رہی تھی,
बड़े शाहजी ने अपनी जितनी लाइफ है वो थ्रू आउट इसी रिसर्च में गुजारी, जो आज हम लोग देख रहे हैं, जिस इल्म से फ़ायदा उठा रहे हैं, बेसिकली ये वो रिसर्च है जो बड़े शाहजी ने की। कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो आउट ऑफ द बॉक्स हो। उसी इल्म को हम इस सेंचुरी में, इस नए मॉडर्न तरीके से, मॉडर्न दुनिया में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, लेकिन वो इल्म, वो रिसर्च अभी भी जो है वो बड़े शाहजी की ही है। और इसी चीज़ के साथ मैं आगाज़ करूँगा ट्रायल्स का। यस, ट्रायल्स का प्रोग्राम है, ड्रामा क्वीन ऑलरेडी आ चुकी हैं और आपको मिलाया उन्होंने। और अब्बा की जहाँ तक बात थी, वो आउट ऑफ द बॉक्स उन्होंने सारे काम किए। मेरे जी वाले साहब की बात थी, ही ऑलवेज डिड आउट ऑफ द बॉक्स, ही ट्राइड एवरी थिंग ऑन हिज ओन बॉडी एंड सोल टू सी हाउ इट ऑपरेट्स, हाउ इट्स डन एंड वॉट इज द बेस्ट वे टू डू इट, एंड देन ही बेसिकली पुट इट डाउन इन हिज बुक्स एज अ प्रैक्टिस, बट ही डिड थिंग्स आउट ऑफ द बॉक्स। और जहाँ तक मेरी बात है, मैं एक बात बता दूँ, आई डोंट इवन नो वेयर इज़ द बॉक्स। मेरे से अगर पूछा जाए कि कहा जाए कि जी बॉक्स, आई हैव नो आइडिया, आई डोंट हैव अ क्लू दैट वेयर इज़ द बॉक्स। मैं बॉक्स के बगैर ही चल रहा हूँ बिल्कुल ना, जी क्योंकि मेरे वाले साहब के साथ तो एक से बड़ा एक शेख रहा है, मेरे वाले साहब के साथ एक से बड़ा एक शेख रहा है, टीचर्स रहे, मास्टर रहे हैं, जी मिस्टिकल आर्ट के मास्टर रहे हैं उनके साथ। साईं जी के साथ उन्होंने वक्त गुजारा है, बैत की है उनकी, क्या कहते हैं उसको, दूसरी मंडी बहाउद्दीन वाली सरकार के साथ टाइम गुजारा है, अली हैदर साहब से उन्होंने नक्श का इल्म सीखा है। और वो सीखा क्या है, वो सीखा नहीं जाता, वो कल्ब के अंदर उतारा जाता है। वो जिस तरह के लोग थे, वो कल्ब के अंदर सिखाते थे, बताते नहीं जी थे, ये रूह सीखती थी उनकी। और फिर उसके अलावा उन्होंने GH खान साहब के साथ टाइम गुजारा है, तो ये ऐसे लोगों के साथ टाइम गुजारा है, तो उनको अंदाज़ा था कि बॉक्स कहाँ है। बट इफ यू आस्क मी, आई हैव नो, आई डोंट इवन हैव अ क्लू वेयर इज़ द बॉक्स, क्योंकि मेरे बताने वाला कोई नहीं है। मैं अपने ही ग्राउंड पे अपने ही सोच से कर रहा हूँ, भले वो गलत हो या सही हो, वल्ला आलम। बट द थिंग इज़ दैट कि अल्लाह ताला की इतनी मेहरबानी है और इतना करम है कि जहाँ हाथ डालते हैं वहाँ पे अल्लाह ताला सुनता है, थोड़ी बहुत जी सुनता है। अभी आज ही की बात है, कल की, अल्लाह करे बच्चे को शिफा हो, एक बच्चा है उसका खून नहीं रुक रहा था, सिस्टर ज़ायरा को पता है। और खून रोकना जो है ना, निकलता हुआ बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि खून निकलने के लिए आपके जिस्म के अंदर ज़ख़म होना चाहिए या कट होना चाहिए। उस कट को आप कैसे हील करोगे, और ख़ास तौर पे जिसको बीमारी हो, इसको कहते हैं, आई कॉन्ट रिमेंबर द नेम, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, कि वो जो है खून निकलता चला जाता है, हील जी नहीं होता। भाई हील होगा तो खून रुकेगा ना। सही तो वो अभी कुछ कर रहे हैं, कुछ बताया, कुछ कल रुका था 3 घंटे के लिए, लेकिन मैंने कहा था उनको 5 घंटे बाद फ़ोन करके बताएं, 5 घंटे बाद दोबारा चालू हो गया वो। फिर दोबारा रात को बात हुई, यानी कि सुबह, फिर मैंने बताया, तो फिर ये कि बेहतरी आई है, कुछ बच्चा जूस पी रहा है। तो मैंने पूछा खाना खाया, तो कह रहे नहीं। मैंने कहा कुछ कह रहे हैं जूस पी रहा है, तो मैंने कहा इसका मतलब हाथ पैर चल रहे हैं। तो ये चीज़ है कि अल्लाह ताला शिफा दे, बट दिस इज़ वर आई एम सेइंग कि अल्लाह की मेहरबानी है, जी क्योंकि मुझे नहीं आता, मुझे नहीं पता कि खून कहाँ से निकल रहा है क्या नहीं है। मुझे अगर पूछा जाए तो आई एम नॉट अ डॉक्टर, लेकिन हाँ जी मेरा ये कि क्या कहते हैं, कुरान के ऊपर बड़ा यकीन है कि अल्लाह ताला ऐसे क्या कहते हैं उसे, मवाके कह लो या क्या, ऐसे मतलब कि जराए पैदा करेगा या जी कोई रास्ते बनाएगा कि खून रुके उसका, डॉक्टर को कोई आइडिया आ जाएगा दिमाग में। लेकिन आजकल का ज़माना तो ऐसा है कि जी वो क्या कहते हैं उसे, उन्होंने खुद ही खून रोक दिया है। ऐसा ऐसा होता नहीं है, कहने को तो कह सकते हैं कि ये सब किल्ड इट, बट वो किल्ड इट नहीं है। ये बेसिकली दिमाग में उसके कोई चीज़ आई होगी कि हाँ मैं ये दवा दूँ तो रुके, कोई इंजेक्शन दूँ तो रुके। ये शिफा जो है, सुन्नत दवा जो है, मैं वही कहता हूँ सुन्नत रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन ये बात कहाँ समझ में आए, ऑलिव ऑयल समझाओ आप। तो ये बात है कि अल्लाह की मेहरबानी है, बट ये सारी चीज़ें कैसे हुई हैं, ये ट्रायल से हुई हैं, जी ये ट्रायल से हुई हैं, ये वो मेरे प्राइवेट ट्रायल्स हैं समझ लो, कि अलग अलग जी चीज़ें बताई। अब अगर कोई बोले कि जी 14 दफ़ा मैंने यासीन विरद मुबीन सुनवाई है, यस 7 दफ़ा की तादाद है उसकी पर डे, मगर जी 24 घंटे में 2 दफ़ा सुनवा दी मैंने उनको, 14 7 7 दफ़ा करके, सही और वो इट वर्क्ड,
isn't it? तो ये चीज़ है। अच्छा, आपके आवाज़ जो है ना वो मुझे क्रैकल आ रही है दरमियान में। अब आ रही है? नहीं, कभी कभी जो है वो आवाज़ बीच में बिल्कुल लो हो जाती है, बिल्कुल जैसे लो हो कोई तार जाती है, ढीली हो। जैसे तार ढीली हो। अभी ढीली है? नहीं है, ये अभी आपकी बोलें? तरफ से है, मेरी तरफ से कुछ भी नहीं है भाई। कोई क्रैकल नहीं है, हाँ, कोई प्रैकल नहीं है। आप अपना हेडफोन वगैरह पिन निकाल के डाल लो दोबारा। मैं दोबारा करता हूँ। हाँ, जब ही कह रहे थे कि कल शीशा लगाने के कुकड़ा, इसको कोई अच्छे से शीशे का, जो लफंटर हैं वो प्लीज़ जो है इनको शीशों की ब्रेडफोर्ड में ना एक वो भेज दो लिंक्स ना, अलग अलग शीशे कैफे बाहर जहाँ जाए, और फ्लेवर भी भेज देना इनको। अच्छा, ड्रामा क्वीन आ गई है उधर? इधर तो कोई भी नहीं है ड्रामा क्वीन, नहीं भाई, इतनी बुरी, इतनी हैं? बुरी हालत नहीं है कि ड्रामा क्वीन को यहाँ बुला लूँ यार, ठीक है ना। इतने भी हालात ख़राब नहीं हुए मेरे यार कि ड्रामा क्वीन को यहाँ नहीं आई है, शुक्र अल्लाह का, ठीक है ना। मेरठ वाली बाजी समझाओ इसको, अब आ रही है सही? ऑडियो जी जा क्रिस्प रही है, मुझे आ रही है, आपको दिक्कत है, आपने कोई वहाँ से साइंस की है? क्या हुआ? आवाज ओवर आ रही है? आवाज में क्रैकल आ रही है। जी, ड्रामा क्वीन होल्ड करना, अब आ रही है? हेलो, अब आ रही है आवाज? दूर से आ रही है। अब आ रही है आवाज? नहीं, क्या हाँ, आवाज़? अब बोले बोले बोले। हाँ, अब क्रैकल बंद हो गई? यस बंद हो गई? मुझे यस, समझ में नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हो। क्या कहते हैं, मेरी आवाज नहीं आ रही आपको? आपको आवाज़ मेरी आवाज़, आपकी आवाज़ मुझे आ रही है, क्रैकल बंद हुई है या नहीं? क्रैकल बंद हो गई है। बस ठीक है, ये हुआ क्या था? पता नहीं क्या हुआ था, मैंने तो कुछ किया ही नहीं, ठीक मैंने तो वॉल्यूम कम किया, ज़्यादा कर दिया, हो जाता है, डस्ट है ना यहाँ पर, सेटल नहीं जी, होती। अब ड्रामा को इनको अंदर करें। जी सर, वेलकम ड्रामा क्वीन। अब ये तो 3 कह रहे थे, ये तो पूरे 30 ले आई है यार, हद हो गई है। जी सर, वेलकम ड्रामा क्वीन। मुझे इनकी आवाज़ क्यों नहीं आ रही अब? अच्छा, मुझे इसलिए नहीं आ रही। जी सलाम ड्रामा क्वीन। वाले जी चंदा, क्या हाल है? ठीक है, गुड है। अब आ रही है आवाज? जी अब आ रही है, आपकी आवाज़ आ रही थी, जी मेरी जी आ तरफ से रही है लीड आवाज, मैंने आ रही है। निकाल रखी थी। अच्छा, जी, ड्रामा आठ क्वीन पहले है, 8 मेंबर। पे कौन है? जी भाई, पहले भी उफ वाली बाजी एक्स ग्रुप से, क्या सबने जैसे कहा था। हाँ ठीक है, ले आओ उफ वाली बाजी को। जी, उफ वाली बाजी इनका तो नाम आपकी आवाज़ ऐसे आ रही है जैसे कि सकते बाथरूम में शावर लेता हुआ बोल रहा हो, उधर टॉयलेट सीट पे फोन रखा हुआ हो और खुद शावर में खड़े हुए हो। फोन की वजह से ना, फोन की आवाज है। हाँ, अब बेहतर हुई है। सबसे एपिक स्कोर अब कैसे? विशाल जी, कैसी थी, ये एपिक थी ना, ठीक है। उपाली बाजी। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब एंड शहजाद भाई। वाले सलाम चंदा, क्या हाल है? ठीक हो? वालेकुम सलाम। जी जी शाह साहब ठीक ठाक। गुड। जी बोले। शाह साहब, फाइनली फाइनली मैंने अपना जो मोबाइल है वो ले लिया है, आफ्टर 4 इयर्स, 4 या 5 इयर्स बात है बाद। यार, और शाह ऐसा साहब, कौन सा आप मोबाइल था? वो सैमसंग नोट 5 था और ये ओप्पो में नया जो न्यू आया अभी 2 मंथ पहले ही लॉन्च हुआ, वो लिया। अब ठीक है, और ये मुझे बताओ कि किया क्या है इसके लिए, काम की बात वो है। ये तो बहुत बहुत मुबारक हो, अल्लाह ताला मोबाइलों की मैंने लाइन आप लगा दे। जी अब बोले बोले। शाह साहब, शाह साहब वही जो मनी मेडिटेट में कर रही थी जो आपने मुझे दिया था, वो मैंने सेम वैसे ही रखा था, लेकिन दुआ एंड तवज्जो में ये पोस्ट कर रही थी कि मुझे मेरा न्यू मोबाइल आ जाए। अच्छा, ये दुआ और तवज्जो का इस्तेमाल किया, कितनी दफा कर रही थी ये, कुछ याद है? जी कोई उसकी तादाद थी या कुछ था? नो शाह साहब, मुझे याद नहीं है, पर अल्टीमेटली मैं 30 टाइम्स करती थी।
मैक्सिमम 30 था, ठीक है। और या 30। ठीक है, और किसी स्पेसिफिक टाइम था या जब फालतू हुए कर लिया? मॉर्निंग में मैं अब जब मैंने मनी मेडिटेट किया उसके फौरन बाद मैंने दुआएं तो अज्जे की पोस्ट यूज की है। मनी में मेडिटेट किया और उसके बाद, यानी मॉर्निंग टाइम में किया, 10 से 11 के बाद जी, दस से मॉर्निंग ग्यारह टाइमिंग में, मॉर्निंग टाइम 10 से 11 के बाद, जी, 10 से 11 जी। इसके बाद ठीक है ठीक है शाह ठीक है साहब मुझे आपको एक और बात बतानी है जी। कि मैंने इस मनी मेडिटेट को जब फर्स्टली मैं ज्वाइन हुई थी तो मैंने छोड़ा था, छोड़ा नहीं था, टाइम जो है वो थोड़ा सा आगे पीछे हो गया था तो तब मेरा काम नहीं इतना बना, लेकिन अब जब से मुझे 3 या 4 मंथ हो गए ना मैं कर रही हूँ तो मैंने एक दफा भी नहीं छोड़ा इसको, और एक ही टाइम पे ले रही हूँ और वही जगह वही चीज सब कुछ वैसे ही चल रहा है। यानी कि वजीफे की तरह इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि ये लॉ बना रहे हैं इसका, जी, हाँ, शाता कि वैसे ही है कानून कानून बना रहे हैं इसका ना, क्योंकि कानून नहीं है ना इसका कोई। जी सर, हाँ, जी सर वेरी जी। गुड। वक्त एक और जगह शाता मैं है, तो इतना हैप्पी हूँ कि मेरे पास मोबाइल आ गया हाँ, तो लाजमी चीज़ है, हैप्पी है तो जी लाजमी चीज़ है। शाता मेरे पास मोबाइल नहीं आया है तो दूसरी बात ही छोड़, मेरे मोबाइल की हालत देखे आप। ये जो है ना, बजने की वजह से ये ऐसी हालत हुई है, जी बज बज के ना साइडों से इसके शीशे टूट गए हैं, जी ये देखो, और ये शहजाद भाई के फ़ोन बजने की वजह से होता है ज़्यादा, ठीक है ना। ये देखो, ये सब टूट टूट गया है नहीं पीछे से। क्या क्या कह रहे हो आप? कुछ नहीं, मैं कहने लगा था फोन फोन नया क्या, आपका तो पुराना फोन भी साथ आने लगा था हमारे, वो गौहर ने लास्ट टाइम पे वापस कर दिया। हाँ, ये आपके चक्कर में था, इस दफा तो गौहर की रील बनती, वो मेरा वो जो सेक्रेटरी वाला नंबर लेके जा रहे थे, मैंने कहा बहुत ही आला, ठीक है ना, वो जानबूझ के कर रहा था, पता है। जी इल्ला, बिल्कुल चलो ठीक ठीक है है, उफ वाली बाजी, ये तो डन हो गया है। अल्लाह ताला आपको मुबारक, मोबाइल मुबारक करे, और ये 30 टाइम्स इन दुआ और आमीन, तवज्जो थैंक यू पोस्ट। सर। अच्छा, कितने अरसे आपने किया था ये भी बता दें, कोई आइडिया हो जाए उसका भी हमें। शाह साहब ये मुझे 2 वीक्स हो गए हैं 2 वीक्स हो गए, 2 वीक्स में आपको मोबाइल मिल जी, गया, या 14 डेज? मिल गया है 14 डेज में मुझे मिल गया है मोबाइल फाइनली। क्या बात है यार, गुड है। क्या सा मुझे फर्स्ट वीक में पैसे मिले मोबाइल के और सेकंड वीक में मुझे मोबाइल मिल मुझे तो ना पैसे मिले ना मोबाइल मिला है यार, मल्टी कलर देखना जरा किस चक्कर में है ये। हाँ, सही बात है, ठीक है ना, मजाक कर रहा हूँ, वही अल्लाह क्लास ताला बोल सलामत रही रखे, ठीक है ना। आप क्या जी, वही शहजाद भाई वही वर्डिंग थी जो मैं यूज कर रही थी, इससे मैंने कुछ भी नहीं किया आगे पीछे, बस वही चीज मैंने यूज की है। वर्डिंग क्या कर रहे थे तवज्जो की पोस्ट में? वो ये थी कि शाह साहब दुआएं तो वर्जी, मेरा न्यू फोन आ जाए, मुझे मेरा न्यू फोन आ जाए इंटरेस्टिंग। अस्माए अल्लाह जरा सा ट्राई करो, ये ठीक है अस्माए अल्लाह चैट में है ना, कि ये जो वर्ड्स है ना, यही वर्ड्स पे दुआ और तवज्जो की पोस्ट, जी। लेकिन दुआ और तवज्जो की पोस्ट जो है यूट्यूब पे चली गई है अब, ठीक है ना, ये भी एक दिक्कत हो गई है। मेरे ख्याल से वापस कर देता हूँ वहाँ पे, पता है, क्योंकि मुझे जो सबसे ज़्यादा जो चीज़, आई वुड रादर स्टे विद इन 60,000 देन के किसी गरीब आदमी को तंगी हो, ठीक है ना। मिसबा कहाँ है मिसबा? अब वो चैट ही में नहीं होंगी, जब काम पड़ जाए किसी से ठाकुर तो वो चैट ही में नहीं होता, मसला तो ये है यहाँ पे। मिसबा कहाँ है मिसबा? स्कोर है, स्कोर स्कोर स्कोर, जाके दो और तवज्जो की पोस्ट खोल दो यूट्यूब पे, वो फेसबुक पे, वो कर सकती है ना, एडमिन है ना, लेकिन स्कोर का जी मतलब स्कोर है, और कोई ना करे, यानी कि स्कोर का मतलब स्कोर है, वो जाके अभी खोल दे इसको, कि ये दिक्कत ना हो। कि सिस्टर ज़ारा कह रही थी कि बहुत सारे लोग जो हैं उनका पैकेज नहीं है यूट्यूब का, देने वाली सरकार को बुरा लगेगा, लेकिन क्या करूं, मेरा काम कुछ और है, मेरा ये सब्सक्राइबर्स का काम नहीं है। शाह साहब जी जी बोलो चंदा।
शाह साहब, मैंने पहले 2 बजे की पोस्ट पे ये किया था, मैं मनी मेडिटेट भी करी थी और ये भी किया था कि मुझे न्यू फोन लेना है और इसके लिए पैसों का इंतजाम हो जाए। देन इसके बाद जब मेरे पास पैसे आ गए तो मैंने वहां पे लिखना शुरू किया कि मुझे न्यू मोबाइल लेना है और बहुत अच्छा मिल जाए। इसके बाद मैंने ये करने लग गई तो मुझे 2 वीक्स में मिल गया था मेरा पहले मोबाइल। आपने किया कि मुझे पैसे मिल जाएं मोबाइल फोन लेने के, उसके बाद मोबाइल फोन जी के जब वो आ जी गया तो मोबाइल फोन आ जाए, इसके ठीक है। लिए दोनों चीजें जो है ना काम की गई हैं, जी शाह साहब, अब ये असमाय अल्लाह ट्राई करेगा। शाह साहब 1 वीक में पैसे और 2 वीक में ये, क्योंकि शाह साहब मैं आपको एक बात बताऊं, आपने ट्रायल्स में किसी को कहा था कि फोन की ट्राई करते हैं, आईफोन डन, जितने पैसों का ना आप उसको करें, तो मुझे था कि मैं भी अपने फोन के लिए करती हूँ ना, तो मुझे भी फोन चाहिए, तो वह बस मेरे माइंड में था कि मैंने भी फोन लेना है। तो फिर वो मैं मनी मेडिटेट इसी तरीके से कर रही थी और देन इसके बाद मेरे पास फाइनली कल मेरे पास ये न्यू फोन आ गया। ठीक है, गुड है, बहुत ही गुड है, और मेरे ख्याल से तो मैं भी कर लूँगा। थैंक यू सर, शाह थैंक यू साहब, वेरी मच। ऑफ वाली बाजी, मेरा थैंक यू ना करें। थैंक हाँ, मेरा कोई थैंक यू नहीं है इसमें, ठीक है ना। ये किसको ब्लॉक कर रहे हैं बार सर। बार शाह यार, साहब, इस प्लेटफॉर्म से तो सब कुछ हो रहा है। साइम इदरीस का टाइम। गुलाब चंद फॉर्म में आज, पता है, गुलाब चंद खोपड़ी खोपड़ी में आज, लगता है कि फटे हुए दूध की लस्सी पी रखी है आज, ठीक है ना, आज फटे हुए दूध की लस्सी पी रखी है। हाँ बोलो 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 चंदा, बोलो। शाह साहब देने भाई मुझे कह रहे थे खाला, खाला कह रहे थे, चलो ठीक है, क्या कहते हैं उसे, चल खाला कह रहे हाँ चलो ठीक है, फुप्पो थे अल्लाह ताला सलामत रखे आपको, ठीक है। जब वो खाला कह सकता है तो मैं भी फुप्पो कह सकता हूँ। हाँ ठीक ठीक है ना, ओके चंदा, है ओके, शाह खुदा साहब, हाफिज़। ओके ठीक भाई, है ओके शाह भाई, साहब, ओके जी, ओके, अल्लाह खुदा हाफिज, हाफिज़, खुदा अल्लाह हाफिज़। हाफिज। जी ड्रामा के नेक्स्ट डिंपल अनम्यूट करें, एक्स रूप्स डिंपल, डिंपल इनसे आप बात करो। बाजी, मुझे शाह जी के प्रोग्राम की आवाज ही नहीं आ रही। बहुत अच्छी बात है, आवाज नहीं आ रही जहां वाली बाजी, फिर तो गुड है। क्या जहां वाली बात आप उनसे सुनती रहे अभी? जी डिंपल, कहाँ है डिंपल? डिंपल डिंपल अनम्यूट करें, बात करें, डिंपल बात करें। हेलो, सलाम वालेकुम हैदान कौन सलाम, भाई और शाह साहब। ये ऐसे बात कर रहे हो? सलाम, जी क्या हाल है? बाकी आप क्या कर रही थी? मैं मोबाइल के लिए कर रही थी, मोबाइल तो मिला नहीं है, क्या कह रहे हैं? 3 दफा 3 दफा है ना, ऐसे बात करती है ना। मेरा नाम मेरा नाम डिम्पल है, मुझे पता, मेरा नाम डिम्पल है, मुझे पता चल जाए कहाँ है पिंपल। बोलूं? बोलो बोलो। बोले बोले बोले, क्या कर रही थी? कोशिश कर रही थी मोबाइल मेरा मिल जाए, बिजी है, मेरा कोशिश है, कर, और मुझे किसी से भी लेटेस्ट एंड्रॉइड मोबाइल दिलवा दो। ठीक है। अच्छा अब जो है ना, आपने जो है वो करना है जो उफ वाली बाजी बात कर रही थी, करनी कद्दू मिला है मोबाइल, मोबाइल का गत्ता भी नहीं मिला है, ऊपर से थैली भी नहीं मिली है, एडवर्टाइजमेंट भी नजर नहीं आ रहे इसको मोबाइल के, ठीक है ना। टीवी पे जब लगाती है तो कुछ और ही आ रहा होता है, सब्जी वाले के वो क्या कहते हैं उसे, वो सरफ के ऐड, मोबाइल के ऐड ही आना बंद हो गए जिस दिन से शुरू किया है इसने, ठीक है ना। दोबारा और तवज्जो की पोस्ट इस्तेमाल कराओ इससे, ठीक है ना जी। है डिम्पल, आपने दुआ दुआ और तवज्जो की पोस्ट पे इसी तरह लिखना है जिस तरह क्या कहते हैं वाली बाजी ने बोला है जैसे। यार आपकी आवाज बहुत ही खराब आ रही है, पता है, ये इनकी आवाज बेहतर आ रही है, डिम्पल और की आवाज मेडिटेट ज्यादा भी अच्छी आ करें। रही है। आप इतने ऑडियो टेक्नीशियन बन के जो है इतना सिखाया है तो भी समझ में नहीं आया, इधर चेक करना सरकारी वाली सरकार इसको। मैं भी करता हूँ, आप क्या, आपके बस का नहीं है कुछ करना, आपको सिर्फ चीचा ही करोगे और कुछ नहीं, ठीक है ना। कर क्या रहे हो ये? मेरी आवाज ठीक हो गई है अब ठीक हो गई है, अब क्या किया है? अब सही है। हाँ ये क्या किया है? ऑल लो ड्यूल सिम, अब क्या हाँ ऑल लो ड्यूल सिम। हेलो, हाँ? स्किल्स यूज की है टेक्नीशियन की। वो दोबारा खराब हो गई है, जो स्किल थी वो वहीं रह गई है, दोबारा खराब हो गई है आवाज।
हेलो जी, अब आ रही है आवाज़ सही? अब बेहतर है पहले से? हाँ अब बेहतर है, अब स्किल्स लग रहा है कि कुछ कर लिया। यम्मा यम्मा क्या हाल है? यम्मा ठीक यम्मा है। देख लो आपका फेवरेट लैपटॉप, यम्मा यम्मा को लैपटॉप दिखा दो, ये देख लो। ओ यम्मा यम्मा जी बोले। जी टिंपल, अच्छा आपने जो है उस वाली बाजी की जी तरह ही बिल्कुल जो है ना कमेंट्स करने हैं 2 वीक के लिए, ठीक अच्छा मैंडेट नहीं है? करोगे? फोन के लिए मेडिटेट नहीं करना? फोन के लिए तो मेडिटेट अच्छा करेंगे, क्यों पहले तो पैसे का बोलेंगे ना कि मोबाइल के लिए पैसे दिला दो, तो फिर 7 दिन बाद फिर मोबाइल दिला दो, जो उन्होंने किया था वो भी यही करेंगे नहीं ना, तो ये कमेंट्स नहीं करेंगी। कमेंट्स ही करेंगी दुआ और तवज्जो की पोस्ट में, और यही मेडिटेट करेंगी। ठीक, और ये जो पहले बोल रही थी वही बोलूं? जो पहले बोल रही थी वो बंद कर दो। जी जो हाँ वाली बाजी बोल रही थी वो करना है, अभी थोड़ी सी और स्ट्रीम बैक करके देख लीजिएगा। जी। अच्छा वो जो है वो सुखी नहीं है जो चाइनीज? उनका तरीके का है ना। जी अबे भाई चाइनीज क्या? आगे बोल ले यार, वो जो पहले एक को तो हारे कर ले यार, चाइनीज का तो मैं बता दूंगा। ठीक है डिंपल, आपने ये करना है 2 वीक्स के लिए, ठीक है? मेडिटेट भी करेंगी लेकिन कमेंट्स जो है ना वो आपने करना है दुआ और तवज्जो की पोस्ट पे, और 2 वीक बाद आपसे दोबारा बात होगी। बड़ी नींद आ रही है यार। जो वो बोल रही थी वही बोलूँ ना, हाँ वो जैसी जो तरह बोल ले रही थी लूँ? वही बोलना है, वही बोलना है। जैसे वो बोल रही थी ऊपरी बाजी बिल्कुल वैसे ही। घर में भी वैसे ही बोलना है जैसे वो चलो बोल रही थी, घर वालों से भी ऐसे ही बात करनी है। हाँ ठीक है, ठीक ठीक है डिम्पल, ठीक है चंदा, थैंक ओके ठीक है, थैंक यू सो मच, यू सो मच। यम्मा यम्मा क्या लिख रही है थैंक यू आपके बारे अलॉट। में, नेगेटिव कमेंट कर रही है चैट में, जाके देखो। यम्मा यम्मा को क्या हो गया यार, नेगेटिव कमेंट कर रही है डिम्पल के बारे में। अच्छा मैं समझा, मेरे वो डिम्पल के बारे में कर रही है। डिम्पल जाके देख लो आप, डिम्पल जाके देखो क्या कर रही अभी है। देखती हूँ। तो हाँ गुलाबचंद चेक करो इसको, यम्मा यम्मा को मैं दौरा समझा हो मेरे गया बारे भारत में, से। मैं चेक करने लग गया था डिम्पल हाँ के बारे में। डिम्पल जाके देख लो और फिर इंशाल्लाह आपसे बात होगी 2 वीक बाद, ठीक है? हाँ चलो तुम्बे ने पता नहीं सिस्टर जायरा को फोन किया है या नहीं? जी ड्रामा को नेक्स्ट। जाम वाली बाजी एक्स ग्रुप से, जाम वाली बाजी अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम चाचा साहब, अस्सलाम वालेकुम शहजाद भाई, वालेकुम सलाम जहाँ वाली बाजी, क्या हाल है? सलाम। ये अच्छा जहाँ ना वो जहाँ, जी कैसे हैं गुड है बाजी बोले। आप क्या मेडिटेट कर रहे थे? जी? अच्छा आप क्या कर रहे थे? मेडिटेट कुछ ना करो मेडिटेट छोड़ दो। मैं कर रही थी। मेरा नाम फरहत है, मेरी ऐप से आमदनी बढ़ा दो और रोज के रुपये मुझे भिजवा दो। जी आना शुरू है? अभी शुरू हो गए शाहजी, थोड़े थोड़े। घर से कभी मिलते हैं लिफाफे में, एक लिफाफे में मुझे एक 15 दिन पहले शाहजी 5,000 रुपये मुझे मिले थे शाहजी। क्या बात है यार, लिफाफा वो था जिसमें जिसमें शहजाद भाई ने मुझे नग भेजा था ना, ये जरदकी, वो माला लिफाफा मैंने रख दिया था अपना संभाल के। तो एक दिन मैं सफाई करने लगी शाहजी, याद होगा फ्रिज की मैं बुक ढूंढ रही थी जब मेरा फ्रिज खराब हुआ था और आपसे तवज्जो की बोला था, तो उस टाइम मैं परेशान थी कि मैं फ्रिज कैसे सही करवाऊंगी। तो शाहजी उस दिन वो बुक ढूंढते ढूंढते ना मुझे उस लिफाफे में से 5,000 रुपये मिले। और शाहजी ऐसे नोट कड़क थे बिल्कुल जैसे बैंक से जो ना अभी अभी किसी ने डाले होंगे। और शादी मुझे याद है मेरे घर में कभी कड़क नोट आए नहीं थे, तो मुझे बहुत हैरत हुई थी उस दिन ये बात की। और फिर वो अरे फ्रिज यार सही करवाया आपको शादी, हैरत तो फ्रिज मुझे वाला भी आया होती है तो भाई।
वो फ्रिज वाला आया तो फिर चेक करके बोलने लगा कि आपको बुक की जरूरत नहीं है, आपका फ्रिज माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, मैंने चेक कर लिया है बाजी, और आप ऐसा करें कि आप, कहने लगा कि हमारी तो सर्विस चार्जेस 600 रुपए होते हैं, तो बाजी आपके फ्रिज में तो कोई काम ही नहीं है तो मैं आपसे पैसे नहीं लूंगा। तो शादी वो ऐसे ही सेट करके चला गया, मुझसे 1 रुपया भी नहीं लिया उसने। फिर ये वजीफों की मेहरबानी है, ये जो अदा है ये वजीफों की मेहरबानी है, और वो जो है वो मेडिटेशन है। मगर इस सारे लुबे लुबाब में जब बाजी जाएंगी तो मैं एक बात करूँगा, ठीक है बाजी, आप कंटिन्यू रखें, ठीक है ना? हाँ, कोई चेंज नहीं है ना वजीफों में ना किसी में, सूफी स्किल्स में भी आपका नाम था पता नहीं नहीं आया, तो डजंट मैटर, यू जस्ट कंटिन्यू, ठीक है ना? ठीक है शादी, मैं आई थी शादी, आपने बोला जान वाली बाजी का सब कुछ ठीक है, जरूरत नहीं है, बस सही है। हाँ, वो मैंने अब दोबारा कह रहा हूँ ना कि सब कुछ सही है तो जरूरत नहीं है, ठीक है ना? जी शादी, ठीक है। और बच्चे का फिक्र वो ये वो तो करम तो रहेगा, वो तो मर नहीं रहा। मैं जो जरूरी चीज थी बस पूछने की, वो बच्चे का कुछ हुआ जो गए थे आप आज? शादी आज गए थे, उन्होंने ये कहा कि आप मंडे को आ जाए, मंडे को शायद स्लिप मिल जाए आपको, तो शादी ये कल का दिन है, इसमें अब आप तवज्जो कर दिए। कल का दिन क्यों, मंडे वाले दिन करेंगे कि स्लिप मिले? सीधी बात करें, बोले स्लिप दिला दो, कर देते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है ना? कल का कुछ भी नहीं होगा, कल तो संडे है, स्कूल में कुत्ते बोल रहे होंगे मैदान में, कराची हैदराबाद मशहूर है ये, हाँ कुत्ते बोल रहे होते दौड़ते यार। ये कल का दिन है शादी, मंडे को कहा है उन्होंने। हाँ तो ठीक है, मेरे को मंडे को आगे आप स्लिप ले गए, मेरे को सिर्फ लम्हे चाहिए, मेरे दिनों का काम नहीं है, चलना यार ये क्या हो गया। जी शादी, ठीक है ना? जिस बंदे से बोला है ना सोर्स की शादी, हाँ। उसने ये कहा है सिर्फ आप मुझे स्लिप ला दो बाजी, बाकी काम मेरा है, मैं खुद करके दूंगा सब कुछ, ठीक है? मैं बस तो, आप स्लिप ला मैं दो, तवज्जो भी करूंगा, ये काम हो जाएगा, ये हो जाएगा, फिक्र ना करें, धक्का मार दूंगा इसको, और मंडे मुझे बता दीजिएगा। इसलिए भी जरूरी है, हाँ इसलिए भी जरूरी है क्योंकि उसके बराबर में छोटे वाला बेटा है उसका स्कूल है, और उससे आगे वाले रोड पे छोटी वाली बेटी उसका रूट पे जो ना स्कूल है, मतलब तीनों का साथ हो जाएगा ना शादी बाजी, मैं तो आसानी हो जाएगी। मैं इसलिए नहीं करूंगा कि इसका स्कूल है उसका स्कूल है, मैं इसलिए करूंगा कि आप लोग कह रहे हैं जरूरत है, इसलिए करूंगा, मुझे कोई वजह नहीं चाहिए करने की। जी क्यों शहजाद भाई, है ना? ठीक है बिल्कुल, आप बस फोन में दूर से बोलना जी बिल्कुल, ठीक है ना? बस बाजी ठीक है, खींच के रखें, चले ठीक है बाजी, फिर मंडे मुझे खुशखबरी के साथ बता दिएगा, और ट्यूसडे को टेस्टमोनी दे दिएगा, ठीक है ना? ओके बाजी, ओके ओके, अल्लाह ताला सलामत रखे, ओके बाय। वो शाजी वो छोटी वाली जो है ना, वो कह रही है आपने कहा सतली आएगी उसकी मैट्रिक में, तो वो जब से इतनी उदास है शाजी, नाइन्थ में जो उसकी सप्ली आएगी ना वो बहुत उदास है, कुछ नहीं होता सप्ली दोबारा दे देंगे, कोई कुछ नहीं होता, सप्ली नॉर्मल है, मेरी भी सप्लियां बहुत आई हैं, ठीक है ना? तो नॉर्मल है ये, चीटिंग कर रही है शाजी, मुझे ये दम ले लूं, ये जो ये वाला मेडिटेशन है ये कर लूं, कुछ भी नहीं, कोई कुछ किसी चक्कर में ना पड़े, ठीक है ना? हाँ शहजाद भाई भी मना करेंगे, कोई किसी चक्कर में नहीं, बस यूट्यूब देखते रहो या फेसबुक, बस इतना काफी है, ठीक है ना? ज्यादा चक्करों में ना पड़े, ठीक है ना? यही खराबी पैदा होती है इससे, ठीक है ना? ओके भाजी, ओके, खुदा हाफिज, ओके, थैंक यू शाजी, थैंक यू वेरी मच, लव यू, अल्लाह ताला ब्लेस यू, बाय बाय बाय, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। नेक्स्ट तो बाद में आएंगे शहजाद भाई, आपने गौर वाली बात नहीं सुनी जी, अब मैंने माइक बंद कर दिया, आप अपना माइक खोल लो। जी लिफाफा इन्होंने संभाल के रख लिया, लिफाफा इन्होंने संभाल के रख लिया, अब उसको ये कहो कि या तो अकीदत है, मोहब्बत है, या ये कि यकीन है, यकीन है कि वो लिफाफा एक संभाल के रख लिया कि ये जो है क्या कहते हैं हमारी तरफ से आपकी तरफ से यानी कि इस ग्रुप की तरफ से भेजा हुआ है, अब आपको दुखता है नहीं दुखता? आप कितने लोगों का लिफाफा संभाल के रखते हो? कोई भी नहीं, कोई भी नहीं, तो ये चीज़ है सोचने वाली, ठीक है ना? और ये सारे असिस्टेंट्स एडमिन्स को, सिस्टर जायरा को, सबको जितने लाइन है, ये देख लो, ये होता है,
ये नहीं कि ये मोहब्बत ये लिफाफा संभालने की, बट ऐसे लोग हैं हमारे पास जो छोटी छोटी जी चीज़ें जो हम भेजते हैं उनके जो जो कैरियर्स होते हैं उनको भी संभाल के रखा जाता है एज अ अकीदत, एज अ मोहब्बत, या ये कि एक यादगार के यार ये भेजा है किसी ने, तो ये दुखता है अंदर से आदमी को। ये अदाएं जो है ना मारती हैं, ये चीज़ें ये पेन क्रिएट करती हैं, ये मसला है। ठीक है, लाओ ड्रामा क्वीन ले आओ। इनोसेंट डेविल। हेलो, एक्सक्यूज जी। सलाम अलैकुम डबल। हेलो, डबल की तो जमीन का मसला बराबर शाह है, दुकान का मसला बराबर है। ठीक है यार, डबल ने भी साहब फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक यू बोलना था आपको। अरे किस ये चीज का बोलना है कि थैंक थैंक यू सो मच। अरे थैंक यू की कोई जरूरत नहीं। नहीं नहीं मम्मी इज फाइन नाउ। नहीं नहीं मम्मी इज फाइन नाउ। आपने कहा था ना कि 12 गिव मी 12 आवर्स और रीजन पता लग जाएगा, या फिर आपने बोला था कि वैसे तो सब ठीक है और शाह साहब सारा जो टेस्ट वगैरह थे वो ऑलमोस्ट नॉर्मल है, तो कुछ पॉसिबिलिटीज बताइए और डाइट बताइए। तो थैंक यू सो मच शाह साहब, यू वर जस्ट अ कॉल अवे। बहुत नहीं आया मैं कॉल अवे, और बाकी थैंक यू की जरूरत नहीं है। यस नथिंग नहीं शाह साहब, नथिंग आपने टू थैंक, अल्लाह रिप्लाई ताला किया पर ब्लेस आपने यू ऑल। देखें आप लोग फैमिली हो हमारी इमीडिएट। अभी मैं जहाज वाली जहाँ वाली बाजी की बात कर रहा था लिफाफे की, आप लोग सब फैमिली हो, ये एक फैमिली है, यानी कि जब जरूरत पड़ती है किसी को किसी की चीज़ की भी तो वी ट्राई टू हेल्प। जो टू टू पे चली गई है, यह चला गया है, वो क्या करते वो भी आ गई है, हैं डॉक्टर कनेक्टिंग डॉक्टर पे सुरैया भी आ गई है फेसबुक पे। हेलो जी सर अलकुम जी बोलो जी। डेवल। और शाह साहब इसमें ना, और शाह साहब इसमें ना, मैंने एक लड्डू रम्मे भी मेडिटेशन किया था कि एमआरआई स्कैन ना क्लियर आए, तो वो क्लियर आया था। तो उसमें मैंने बोला तो ये था कि मैं बैगर को दे दूंगी, बट जस्ट फॉर के मैंने अगले दिन ना अभी बाहर रख दिया था, कि फिर मैंने बोला था कि जब मैं बाहर जाऊंगी। अरे यार मैं तो लपट जब मैं बाहर जाऊंगी, मैं तो लपट नहीं, जब मैं बाहर जाऊंगी तो मैं बैगर मतलब ऐसे फकीर को तब दे दूंगी, तो इज दैट फाइन? हाँ ठीक है, वो भी ठीक है, पर दे देना भले हफ्ते बाद दे दो, मगर दे देना। हाँ जी। शाह साहब इसमें अभी आपने जो मेडिटेशन मुझे दे रखा था वो मॉर्निंग में लड्डू दम था, हाँ मॉर्निंग में लड्डू दम था और इवनिंग में मनी मेडिटेशन था। तो मॉर्निंग में जो लड्डू दम था उसमें आपने बोला था कि इफ माय मम शॉप इज रेंटेड आई विल गिव वन लड्डू टू दी बैगर। तो और मनी दम में जो था वो इवनिंग का था, उसमें भी ये था कि मेरी मम्मी एक्स वाई जेड की शॉप किराए पे चढ़ा दो, हाँ तो ये दो थे। कोई बात बनी, तो इसमें अभी तो कुछ प्रोग्रेस नहीं, कुछ भी प्रोग्रेस नहीं हुआ शॉप कोई चीज नहीं। हिली भी नहीं है अपनी जगह, कितने दिन हो गए शहजाद भाई? एनी अदर आइडिया? आप नीचे क्या देख रहे हो, क्या कोई चूहा भाग रहा है क्या? आप नीचे कहाँ देख रहे हो, कोई चूहा भाग रहा है क्या? यार रात हो गई है, पता नहीं अगरबत्ती वाली बाजी, उसको कोई शीशा जुलाई भिजवा दो पता है घर पे, यार दिमाग तो काम करे इसका, यार तलब में ऐसे ही होता है इसको, विड्रॉल सिम्टम है ये। ठीक है ना, हाँ विड्रॉल्स हो रहा है, डेविल विड्रॉल हो रहे हैं इसको ना, सही में विड्रॉल हो रहा है, शीशा ज्यादा पी लिया आफ्टर इफेक्ट्स हो गए। आफ्टर इफेक्ट्स है, विड्रॉल है ना, वहाँ यूके पे गए लीला, ये रिजवान को भी इन्होंने कल रात फोन किया, उसने भी कहा मैं बिजी हूँ, वीकेंड है, गौर बहुत दूर है, तो ये अकेले तो जाने से रहे शीशा। ठीक है ना, हाँ, और खाली शीशा नहीं है, वो पाइनएप्पल ड्रिंक भी पीना है उसके साथ यार, एपिक एपिक था वो सीन, वैसे गर्मी में यकीन करो पिघल गए थे उस दिन, अल्लाह माफी दे। शायद 23rd जुलाई को हुआ था लास्ट 23rd जुलाई को। प्रोग्राम शहजाद भाई एनी अदर आइडिया? 23rd को शायद, फर्स्ट इनका होस्ट से फर्स्ट अगर सॉरी क्या दुकान है ना, टाइम लगेगा आई थिंक, कंटिन्यू दुकान है ना, टाइम ओके लगेगा ना, ठीक ब्रिक एंड मोटर है ना, जाना है ब्रिक एंड मोटर है, थोड़ा टाइम लगेगा क्रिएट करने में ना, लेकिन ऑन द पेपर
कंफर्म है आपके अम्मी के नाम पे ये दुकान? हाँ ये जी देखो, इसका मतलब ये है कि इनको रसीद भेज दो, जी इनका मतलब ये नहीं मतलब ये ना हो कि पहले वो ट्रांसफर हुआ, जैसे पुराने वो वक्तों में अक्सर लोग नहीं करते थे, वो ऐसे ही बस नहीं नहीं दे नहीं देते थे आगे। ट्रांसफर्ड होगा भाई, ये इतने, ये गांव की नहीं है, शहर की है। ट्रांसफर है, हाँ ट्रांसफर है, वो कह रहे ये ट्रांसफर्ड है, ट्रांसफर्ड है, हाँ ट्रांसफर्ड है, लीगल ट्रांसफर है। ठीक हाँ ट्रांसफर्ड है। ठीक है गुड, है, ठीक है डेविल, आई से कंटिन्यू कंटिन्यू रखना, एक और वीक, 2 वीक, 3 वीक कंटिन्यू थैंक रखो, नेक्स्ट वीक आना हो तो आ जाना, वरना उससे अगले यू। वीक आ जाना, और अगर हो जाए तो फौरन पे ड्रामा क्वीन को इन्फॉर्म कर देना, लेकिन ये हो जाएगा काम, जी क्योंकि ब्रिक एंड मोर्टर है, दिस ठीक थिंग है, इज गोना जी टेक अ जी बिट ऑफ टाइम, ठीक है ना? ठीक ठीक है है चंदा, जी सर, ठीक है, थैंक यू वंस नो नो अगेन, थैंक यू, नो ओके थैंक यू, ठीक है ना? थैंक यू नहीं होता, ओके ठीक है ना? ओके ओके चंदा, एंड ओके ड्रामा क्वीन, खुदा, थैंक यू फॉर द हाँ लास्ट मोमेंट पे हाँ कनेक्ट करने के लिए ड्रामा को, यार। ड्रामा को, ड्रामा को थैंक यू कर दो। देखिए नहीं नहीं मेरा कोई थैंक दोनों डॉक्टर, एक डॉक्टर जिया, एक डॉक्टर यू जिया आ सर, गई है सुबह सुबह का लेक्चर, ठीक है ना? और एक है डॉक्टर सुरैया, डॉक्टर सुरैया जो है फेसबुक पे, डॉक्टर सुरैया कौन है पता आपको? कौन देखने वाली बाजी, अखबार वाली बात, अखबार वाली बाजी है, वो हाँ डॉक्टर डॉक्टर सुरैया, सुरैया, हाँ वो डॉक्टर सुरैया है, उनका भी डॉक्टर ऐसा ही है जैसे कि डॉक्टर जिया का है, दोनों एक ही हैं, ओके ओके ठीक है, मैं वही डॉक्टर, कहूँ कि देखने वाली ठीक है दोनों एक से, हाँ सुबह सुबह लेक्चर मिला ना, आप सोते रहे ओके और लोग ओके तकलीफ में रहे, मैंने कहा यार तू गई, चलो ठीक है डेविल, अल्लाह ताला ब्लेस यू, ओके बाय, ओके बाय, ओके बाय, ओके, ओके, अल्लाह खुदा हाफिज, हाफिज, अल्लाह खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। हाफिज। देखो हर आदमी की एक ड्यूटी है, जी डेविल की जी, ड्यूटी क्या है मेरे पास ये बता दो, क्या है ड्यूटी? ये वो क्या कहते हैं ढूंढ के निकालती है ना हाँ अगर कोई, उसको हाँ कोई वीडियो मूवी क्लिप मिल जाए या कोई मूवी की क्लिप या गाना के किस फिल्म का है, वो मैं इसको भेजता हूँ और ये मुझे भेज देती है कि पूरा उसका मूवी का नाम, और ये उसकी ये ड्यूटी है, हर आदमी की ड्यूटी है ना, को नौकरी है एक, तो ये नौकरी डेविल जी की है, क्यों है तो शैतानी काम ना सही। यार, ये आपके ऑडियो का जो है ना कुछ करना पड़ेगा, आवाज बहुत ही खराब आ रही है, वरना मसला ये है कि माइक में लेके आया था दूसरा वाला 28 से, तो और इसमें वो पोर्ट ही नहीं है पिन, तो मैं अच्छा भला ला के मैंने रेडी किया होगा लगाने के लिए, लगाने लगा तो इसमें हुआ नहीं है ही एक नहीं। काम करो, नहीं लेकिन हेडफोन बंद हो जाएगा फिर, नहीं इसका एक और तरीका है, मैं बाद में बताऊंगा क्या करना है, ठीक है जी आपको आवाज तो हमारी जो है हेडफोन से आ रही है ना, हेडफोन से, यस हेड एक मिनट नहीं, एक मिनट, आप बोलें, हाँ हेलो हेलो माइक टेस्टिंग 1 2 3, हेडफोन से, ये मैंने यहाँ से और बंद किया तो बंद कॉलर्स हो की, गए हेडफोन कॉलर्स की आवाज़ भी हेडफोन से आ रही है आपको, से। हाँ तो इसके अंदर अगर माइक प्लग इन कर लो, इसका जो तार वाला माइक आया था वो लगा के यहाँ लटका लो तो आवाज़ सही हो जाएगी आपकी, लेकिन वो पता नहीं वो होगा नहीं आपके पास इस वक्त, तार वाला माइक किसमें प्लग इन करूं? जो टेलीफोन के साथ तार आती है ना उसका माइक होगा, हेडफोन्स नहीं है टेलीफोन के, यही तो बता रहा हूं मैं, अरे भाई नीचे जो इसके डब्बे के अंदर आई थी टेलीफोन के डब्बे के साथ, टेलीफोन के डब्बे के साथ वो अब देखूंगा। वो तो आप देखते रहे ना भाई, अगला ले आ यार, ये तो पूरी रात कर देगा, शारजा वाली बाजी भी आ गई है, शाह साहब होके पढ़ के आवाज, हुक्का पढ़ के आवाज, हुक्का पी के आवाज, हुक्का लगी हुक्का, जी नेक्स्ट टाइम वो सब है वाली बाजी वाई ग्रुप से। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब वाह एंड सलाम, भाई, सब है, क्या हाल है चंदा? मैं ठीक शाह साहब थैंक यू, आप कैसे हैं? और गुड, तो वो बताओ कि थीसिस का दिमाग खोला, कुछ नहीं आइडिया है?
हाँ जी शाह साहब, कर रही हूँ। ठीक है गुड, वो करते रहो। ठीक है अब बोल ले। अच्छा, मैं 3 टाइम मॉर्निंग और 3 टाइम नाइट, कहीं से भी 2 लाख पैदा कर दो। लास्ट टाइम 50,000 आया था, उसके बाद कुछ भी नहीं आ रहा। 62 डेज हो गए हैं, 75 डेज की आपने मेडिटेशन दी है। कंप्लीट करो 75, देखो आता है या नहीं। ठीक जो है, 50,000 आया था उसका क्या किया है? मुझे तो दिया नहीं होगा। गोल्ड ले लिया था शाह साहब, प्योर गोल्ड नहीं होता, कुछ नहीं लिया था, चीज नहीं ली थी, बस प्योर गोल्ड ले लिया था। ठीक है ठीक है, अब मेडिटेट में एक काम करो, पैसे भिजवा दो कि मैं गोल्ड ले सकूं। ठीक है, मुझे 2 लाख भिजवा दो कि मैं गोल्ड ले सकूं, बट कंटिन्यू टिल 75 डेज। सिर्फ मेडिटेशन चेंज की है, बाकी दिन वो ही चल रहे हैं जो पहले से हैं, सिर्फ और उसके अंदर उसके बाद गोल्ड। अगर ये ठीक, क्या उसके बाद अगर बात ना हो तो ये कंटिन्यू रहेगा ना? आई वुड से स्टॉप इट, ओके। कि नियत कर लें कि मुझे स्टॉप कर दूंगी मैं, देखते हैं होता है या नहीं। ठीक है, 75। हाँ 75 डेज के बाद रोक देना, बस उसको सही। कंटिन्यू रखना है। ठीक है ठीक है शाह साहब, मेरा जो लड्डू है ना, वो शेप तो ठीक है, लेकिन स्मेली सा हो गया, जैसे स्वीट में खटाई तो सी नहीं आ क्या? जाती, तो हाँ तो उसको फिर वो चेंज कर उसको लूं? बिस्तर में रख के सो गई थी क्या? स्वीट में खटाई आ गई है या रात हो गई है यार? नहीं, वो स्मेली सा हो गया। मैं उसको पहले तो खुशबू आती थी ना लड्डू हाँ तो की, भाई तो अब दूसरा वो लड्डू ले पता लो नहीं उसको, फ्रीजर में ही का रखती हूँ। नहीं तो वो फ्रीजर से बाहर ज्यादा दिन छोड़ दिया होगा, या ये कि नींबू के साथ रख दिया होगा, या टमाटर के साथ, क्यों शहजाद भाई? या ये कि तकिए के नीचे रख के सो गई होगी। ठीक है ना, जी ठीक है, ठीक है ना, थैंक दूसरा लड्डू ले लो। और वैसे भी यू। ठीक खाना नहीं है, ये परिंदों के पास जाएगा लड्डू, फ्रीजर वाला। है, ठीक है। वो जो जब 50 मिला था ना, तो तब मैंने दे दिया था लड्डू फकीर को। नहीं ये नहीं करना था ना, जब भी तो और नहीं आ रहा भाई। दो अच्छा, लाख के आओ, 2 लाख पैकेट जो यस, आपने कहा जब था दे भी दो, 2 लाख की दो लाख मेडिटेशन थी पैकेट तो वो तो कंप्लीट हो गया भाई, वो तो आपने दे के जान छुड़ा ली उससे। ओ अपनी पॉइंट, मैंने साइंस, ये सोचा ही नहीं। ओ सोचा नहीं है, अब समझ में आ गया है। आपने यस तो मेडिटेशन कंप्लीट कर ली, जब भी तो आ नहीं रहा। और अच्छा अब एक काम करो, दोबारा स्टार्ट कर जी लो 1.5 लाख, मगर फ्रेश लड्डू लेके, स्मेली वाला लड्डू यूज नहीं करना, क्यों शहजाद भाई? ठीक। हाँ तो मेडिटेशन सेम रखूं? हाँ मेडिटेशन एग्जैक्टली वो गोल्ड की ना करना, पैसे की करो। इसका मतलब इसकी टेक्निक ठीक है ये, लेकिन गलती ये की कि इसने लड्डू दे दिया, वो 1.5 लाख तो वो कितना कंप्लीट होता हो है गया वो। शाह हाँ साहब? कंप्लीट हो गया वो। 1.5 लाख, हाँ वन एंड हाफ 1.5 लाख करो। वन एंड हाफ ही हाँ होता है। ठीक 2 लाख करो पूरे, है, क्योंकि चीज़ ये है कि 2 लाख की फिगर थी, दो 2 लाख चाहिए, वही लाख जी। मेडिटेशन करो, बट स्टार्ट अगेन फॉर 75 डेज। मगर इस दफा लड्डू मत देना, भले 2,000 ठीक आ जाए या कुछ, बाल्टी। जी, ठीक है ठीक है चंदा, वॉलेंटियर। जी, ठीक है, ओके, थैंक यू, अल्लाह थैंक यू वेरी मच, सब है। ओके हाफिज। बाय, ओके बाय, ओके बाय, ओके बाय। सॉक्स वाली बाजी, क्या हाल है? स्मॉक्स स्मेली है? नहीं है, सॉक्स भी लड्डू की तरह स्मेली होंगे, पूछ रहा हूँ। नेक्स्ट कौन है? बिहार है या प्रदेश से? बिहार वाली सरकार, XY ग्रुप से। जी बिहार। अस्सलाम वालेकुम सजाद भाई, शाह साहब। वालेकुम वालेकुम सलाम, सलाम, क्या हाल है आप क्या कर भाई? रहे थे? कोशिश मनीदम पार्ट 10 का 2 टाइम मेडिटेशन। मेडिटेशन, ठीक है। किस चीज की? 10 मोटर वाइंडिंग के लिए भेजो। शहजाद भाई को कुछ याद आ गया, ठीक है ना। हाँ मोटर वाइंडिंग का चल रहा है, जी अलहमदुल्ला, बहुत अच्छा है शादी। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताओ, पूरा जो है जो कर रहे हो, कितने बजे कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, ये सब चीज़ें जो है, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए मुझे,
क्योंकि ये जिद्दी को जिद्दी के शौहर से करा रहा हूँ और बैठ नहीं रहा, और मुझे गारंटी है कि जिद्दी के शौहर कुछ कर रहा है पता है अपनी तरफ से। बोलो जी। 10 o'clock के बाद 11 o'clock से पहले पर डे टाइम यही है और जब प्लेस जो है वो फिक्स है वर्क प्लेस। और मेडिटेशन से पहले कोई भी मेरा दुकान का स्पेयर या फिर जॉब से रिलेटेड टूल्स वगैरह कोई भी ऐसी चीज जो मैं मतलब यूज करता हूँ अपने काम के लिए उसको सामने रखनी है डिवाइस के सामने। जहाँ जैसे मेडिटेट करने के लिए मैं मोबाइल को यूज करता हूँ तो मोबाइल पहले रखा है इसके बाद उसको रख लेता हूँ। फिर 100 का नोट जैसे अपने मनीदम का पार्ट 10 में बोला है पकड़ने को उस तरह पकड़ करके वर्ड यही मतलब बार बार रिवाइज करता हूँ। 10 मोटर वाइंडिंग के लिए 10 मोटर वाइंडिंग के लिए भेजू okay. बावजू रहता हूँ और जानमाज पे बैठता हूँ। इसके बाद सर पे टोपी भी लगा लेता हूँ। टोपी कौन सी लगाते हो? मेडिटेशन जो नमाज के लिए यूज करता हूँ सर जी। अच्छा कलर क्या होता है पूछ रहा हूँ? कोई फिक्स नहीं है, कभी व्हाइट कलर वाली मिलता है तो उसको पहन लेता हूँ। यानी कि किसी की भी टोपी पहन लेते हो? कोई भी टोपी, किसी की भी टोपी, ठीक है आगे। जी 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 जी। उसके बाद एक एक कंप्लीट होता है तो फिर से मतलब वो मैं सारे मोबाइल वगैरह वहीं पर छोड़ देता हूँ और थोड़ा स्टैंड होकर के जानमाज से नीचे हो जाता हूँ। एक दो कदम चल लेता हूँ फिर आके बैठ करके फिर दूसरा वाला स्टार्ट करता हूँ। 2 times है ना? नहीं 10 times 2 times करते हो ये? जी 2 times part 10 जानमाज पे बैठ के अड्डे के ऊपर अड्डा बोलते हैं इसको। आपकी दुकान का वो अड्डा है, टूल है तो अड्डा हो गया वो, ठीक है। और जी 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 सुबह 10 और 11 के बीच में ब्रज वाली सरकार। यस वेरी इंटरेस्टिंग जी, ठीक है ना, ठीक है। जिद्दी और जिद्दी को और बता दो कि शौहर को ये बता, कुछ भी नहीं नहीं दुआ नहीं करते, मेडिटेशन है ये। और वर्ड्स एग्जैक्टली क्या है आपके? हाँ दुआ नहीं करता हूँ कुछ भी नहीं। वर्ड्स वर्ड 10 motor winding के लिए भेजो, ठीक है। और कौन है काम करता हुआ? पूरी मतलब एक ही सेंटेंस में कंप्लीट करता हूँ एक ही सांस में ये ना? हाँ मतलब जैसे 10 motor winding के लिए भिजवा दो या फिर मतलब ऐसा ना हो कि डायरेक्ट जैसे कमांड करते हैं ना जो जो आप एक मिनट भेजो, एक मिनट जो कह रहे हो ना वो एग्जैक्टली एक ही सांस में बता दो अभी। 10 motor winding के लिए भेजो, 10 motor winding के लिए भेजो, यानी कि अगर उसको 10 order ये 10 order लकड़ी के भेजो, यही है ना, यही होगा ना वो, या जो भी होगा, या 10 ग्राहक भिजवा दो एक बार मुझे। लेकिन ये दो चीजें कह रहे हैं, कभी ये कह रहे हैं भेजो, कभी ये कह रहे हैं भिजवा दो। अब भाई तू एक माइंड बना ले, नहीं, हमें भेजो भेजो नहीं भेजो कह रहा है, भेजो भेजो भिजवा दो नहीं भेजो भेजो कह रहा है, भिजवा दो नहीं कह रहा। अब कंफ्यूज मत करो, दो दफा तो टेक्निक ले रहा है ये, दो दफा ले रहे हो ना टेक्निक आप? टू टाइम्स ठीक है, 2 times ए यू किड 2 at a time ठीक है, गुड। ठीक है ये दुकान वालों के लिए वैसे आइडियल है पता है। 10 order दिला दो, 10 ग्राहक बनवा दो, इस तरह की चीज है ना जी। फ्रिज वाली दुकान है और जो लोग दुकान बैठे हुए हैं या कोई ठेका लेना हो 10 घर का या कुछ, वो 10 पे ले रहा है, ठीक है। दिस ओपन्स अनदर एवेन्यू ऑफ थिंकिंग, ठीक है गुड है। कोई सवाल है तो पूछ लो शहजाद भाई। ये क्या कहते हैं, मुझे इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है, क्या कहते हैं पार्ट 10 आप ले रहे हो 2 times, आपने शुरू में 5 बार बोला था, 5 बार क्या कर रहे हो? नहीं नहीं दो ही बार शुरू से सजाद भाई, दो बार बोले थे, तो मैं 2 ही बार ले रहा हूँ। ठीक है, और दोनों बार दिन में ही ले लेते हो और वो खत्म, शाम में तो कुछ नहीं ना करते? शाम में कोशिश करते हैं, बीवी की शाम में तो बीवी की गुलामी होती है ना चंदा,
तो मान लो ना, बोलो हाँ हम तो सब कह रहे हैं। और दूसरी चीज ये मेडिटेशन जो है 20 डे का साइकिल है। आपने कहा था बस 20 डे करो, इसके बाद फिर से जैसे मतलब रीस्टार्ट करनी हो तो फर्स्ट 20 डे कंप्लीट करो, फिर से करते रहो। यम्मा यम्मा ये ट्राई करो, ट्रैक्टर बिकवाने के लिए। हाँ ट्रैक्टर बिकवाने के लिए, ट्रैक्टर नहीं बेचेगी वो, कुछ भी हो जाए ट्रैक्टर नहीं बेचेगी। तो शौहर को भी बता दिया था कि मैं कुछ भी कर लो मैं ट्रैक्टर नहीं बेचूंगी। ठीक है बिहार, ठीक है सजाद भाई, लव यू सजाद भाई, लव यू साहब, लव यू लव यू लव यू लव यू। क्या नाम, स्क्रैप वाली सरकार है ना, कौन है? बिहार वाली सरकार, बिहार वाली सरकार, ठीक है ना। ओके कंटिन्यू रखो, कंटिन्यू रखो, नो चेंज, एब्सोल्युटली नो चेंज, ठीक है ना। ठीक है चंदा, ठीक, ओके चंदा, ओके, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज जी। नेक्स्ट शहजाद भाई, वाई ग्रुप से गोदाम नेट चला गया था, वापस आई अभी भी नेट गया, अब इनकाली कनेक्टिंग पे। तो फिर मेडिटेशन करा दो कि नेट आ जाए, यही कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट ले आओ, नेक्स्ट ले आओ। जी जी एक्स एक्स वाई से तेरे सेवा वाली बाजी, टेढ़े सेवा तेरे से। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब जी, अस्सलाम वालेकुम शहजाद भाई, वालेकुम सलाम, तेरे से क्या हाल है जी? शाह साहब जी ठीक ठाक, ठीक है से? जी गुड है। जी शाह साहब जी, मैं मेडिटेट कर रही थी कि मुझे लगे बंदे 1000 यूरो हर महीने के भिजवाओ। तनख्वाह लगी 1000 की? नहीं शाह साहब जी। फिर कितने की लगी है? लगी नहीं शाह साहब जी, वो तो नौकरी हो गई थी, कह रहा है कि नौकरी हो गई है, मैसेज आया था उसका। जी जी शाह साहब जी, नौकरी होगी, वो कॉन्ट्रैक्ट अभी मतलब प्रोवा जैसे टेस्ट होता है ना उसके लिए अभी रखा है, मतलब पक्का नहीं अभी उन्होंने रखा। तनख्वाह कितनी दे रहे हैं? तनख्वाह इस दफा तो एक बोनस आया हुआ था तो उसमें 200 आया था इनको, मतलब वो सारे फैक्ट्री वालों को ना जितने भी फैक्ट्री में काम करते हैं उनको 200 दिया था, तो इस दफा 1300 यूरो आया था इनको। तो आ गया ना महीने का 1000? जी ये अभी फर्स्ट पे थी। हाँ तो फिर इसका मतलब ये कि कंटिन्यू रखो फिर ये, क्यों शहजाद भाई? जी पहली दफा आया है इनको 1300 ना? जी शाह साहब जी, इससे पहले कभी मिला है 1300 इनको? अब घर का मसला है। नहीं मैं बात कुछ और कर रहा हूँ। नहीं नहीं शाह साहब जी नहीं है। ठीक है कंटिन्यू रहेगा ये, घर का क्या मसला है? ठीक है शाह साहब जी, घर नहीं मिल रहा। वो तो मिल जाएगा, वो तो कोई काम ही नहीं है, ये तो मैं हफ्ते भर में दिला दूंगा, इसके लिए तो मेडिटेट करने की जरूरत ही नहीं है। ये कौन सा देगा, नंबर पूछ लेना बस, ठीक है? चले ठीक है शाह साहब, ठीक है। तो और शाह साहब जी जो है ना, एक और बात बतानी थी कि मतलब एक हफ्ता पहले जो है ना 3 किलो से ज्यादा सेब भी आए हमारे घर से, घर में ना 3 किलो सेब आए कहीं से, किसी ने भेजे हैं या कहीं थैला रख के कोई चला गया? जिन्नात तो नहीं छोड़ के जा रहे सेब? ना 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 ना, किसी ने भेजे हैं शाह साहब जी, मेरा बेटा ठीक है ना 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 शाह जी, बेटा बाहर गया हुआ था तो इसको किसी बंदे ने दिए हैं कि ये अपने घर ले जाओ, ये घर आया तो मैं खाना बना रही थी, कहता नहीं मामा, तो बेटे को किसने दिए हैं? वो आदमी कौन था भाई, ऐसे सड़क पे चलते हुए आदमियों से सेब पकड़ाते फिर रहे? नहीं, क्योंकि नहीं, सेब जो है जिन्नात छोड़ के जाते हैं, ये बात याद रखें। इसके इसके इसका फ्रेंड है तो उसके अब्बू ने इसको। अच्छा फिर ठीक है, फिर ठीक है, फ्रेंड के अब्बू ने दिए तो ठीक है जी। तो कहते हैं कि ये अपने घर ले जाओ, तो ये जब घर लेकर आया तो मैं तो हैरान हो गई। तो आज फिर शाह साहब जी एक और चीज आई है, क्या कद्दू वो भी गोली होता है
और शाह साहब जी उसकी शेप इतनी अच्छी है ना, वो जैसे पाकिस्तान में वो बैंड नहीं बजाने वाले होते जो बाजे बाजे टाइप, उस तरह की शेप है, इतनी प्यारी तो ठीक है, गुड है, मजा आएगा काटते वक्त, है। और काटते कद्दू भी वक्त अच्छा कद्दू ही आ गया यार, हाथ तो यही बाकी था, कद्दू कद्दू भी आ गया शाह साहब कद्दू भी आ गया, जी। गुड है। सेहत कैसी है, पहले से बेहतर है? शाह साहब जी अभी सेहत मेरी बिल्कुल नहीं ठीक हो रही, मेरी तबीयत दिन ब दिन मजीद खराब हो रही अच्छा, है एक काम करना है, जो जरूरी काम है वो किसी दिन जो है ना सिस्टर जायरा से इस वीक के जी। अंदर कोई टाइम निकाल के, कल परसों छोड़ के, ट्यूसडे को या वेडनेसडे को कोई वीक डे हो तो मुझे वीडियो कॉल करनी है, मगर सिस्टर जायरा साथ जी हो, ठीक है ना? ब्रैड पिट हो तो भी चलेगा, कि ठीक है मुझे देखना है कि मसला क्या है, क्योंकि जी ये हल नहीं हो रहा ये, ठीक है ना? शहजाद भाई भी जी होंगे तो शाह साहब जी, बेहतर है। अभी तो पिछले हफ्ते तो जो है ना तकरीबन मैं 7-8 दफा हॉस्पिटल इमरजेंसी हाँ मैं में वही गई तो हूँ, कह रहा हूँ, इसीलिए कह रहा हूँ कि इतनी शहजाद हरकत भाई है। टाइम ठीक अरेंज करके सिस्टर जायरा से किसी दिन वीडियो कॉल कर लेंगे या जूम कर लेंगे इनसे, है, ठीक ठीक है शाह है साहब ना? जी, ठीक या वीडियो कॉल है व्हाट्सएप शाह पे साहब इजी जी, है, थैंक यू सो वो ही मच। चलेंगे जो भी है, ठीक है ठीक ना? है ठीक है भाजी, ठीक है, थैंक ठीक यू है, सो मच शाह ओके, साहब थैंक जी, यू वेरी मच, एंजॉय द थैंक कद्दू, ओके यू बाय, शहजाद भाई, ओके ओके बाय, ओके बाय, थैंक ओके, खुदा यू हाफिज, शहजाद खुदा जी, अल्लाह हाफिज, खुदा हाफिज, हाफिज। लव अच्छा यू, वाली लव यू बाजी शहजाद। पूछ रही हैं कि वो लड्डू मेडिटेशन सकती हैं या नहीं, मैं उनको जवाब दे दूं कि आई वुड एडवाइस के जैसे चल रहा है बिल्कुल वैसे तू चुप चलता रहे। करके बैठ ही रहे, बिल्कुल तू तजर्बाती, तू जो है ना वो है क्या कहते हैं उसे, एक सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट अपनी तरफ से कुछ नहीं करता, जो कह रहे हैं वो करती रहे। हाँ तो और कोई साइंस में ना पढ़े, ठीक है जी ना? ड्रामा क्वीन गोदाम जी मैं गोदाम आ गई हूँ गई और हैं। आठ हो या एक सेकंड गोदाम जी शहजाद भाई, यमा यमा पूछ रही है मुझे, दो बात करनी है, ऐड करूँ या नहीं बता कर दूँ। लो क्या है, वो तो बाद में कर लेना, चलो पहले गोदाम को तो शहजाद भगत ले। वो जी, अस्सलाम वालेकुम सलाम, शहजाद गोदाम बोलो भाई, कैसे चंदा। हैं? टीथ वाली बाजी भी आ गई है यार, कोई चैट में टीथ वाली बाजी यार, तो गई है यार, नाम जो है ना एक तो अडॉप्टेड है, दूसरा टीथ आ गया, टीथ वाली बाजी कौन है यार जी? बोले आप बोले। अच्छा शाह साहब, मैं मेडिटेट कर रही थी कि मेरे शोहर के रोज के 8 बंडल बिकवाना शुरू कर दो, तो आपने कहा था कि माल का इंतजाम करो, माल का इंतजाम तो हो गया, हमारे साथ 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 वाले जो हमारा जो बैठा होता है ना जिससे गोदाम शेयर किया है, उसका भी फुल हो गया, अब खाली नहीं हो रहा, एक भी बंडल नहीं जा रहा। नहीं तो माल का बंदोबस्त हो गया है तो ये मेडिटेट आपने 2 वीक का इनको लगाओ शहजाद भाई, जो वो कर रहे थे स्क्रैप वाली सरकार, आठ ठीक गाहक है, भिजवा दो, रोजाना बोलते रहे मेरे आठ ग्राहक क्या भिजवा भिजवा दो, दो, आठ ग्राहक, वो 10 10 कह रहे हैं ना, आठ ग्राहक दस भिजवा नहीं, दो वो एक मिनट एक मिनट, वो जी, 10 10 बोल रहा है ना, 10 मोटर बिवाइंडिंग भिजवा दो, 10 ग्राहक भिजवा दो, जी ट्राई करके देखते हैं क्या होता है, रोज का 10 ग्राहक ठीक भिजवा दो। अब वो उनका इंटरनेट ही बंद हो गया है बाकी आपने टेडी। आपने जो है जी, आपने आपने मेडिटेट करना है Part 10 2 बार 20 डेज के लिए रोजाना, फिर रिकनेक्टिंग पे चली गई। आप बता दो तो वो देख लेगी यूट्यूब पे यार, ये तो देखती है कि माड़ी ठीक क्या है, हाल तो है, हारिस के घर का क्या हुआ है भाई? आपने बाजी 2 बार रोजाना Part 10 हेलो लेना है जी जी 20 डेज भाई के लिए, जी, 10 गाहक रोज के भिजवा दो, 10 गाहक रोज के भेजो, 10 गाहक रोज के भेजो, ठीक है, ठीक है, यह 10 गाहक आपने रोज करना के है भेजो, 10 बजे से 11 बजे के दरमियान में सुबह को, ठीक है, पहले एक बार लेंगी, फिर उठ के ठीक, थोड़ा इधर उधर फिर के वापस आके फिर दोबारा दूसरी बार लेंगी, ठीक है। और मसला ये है कि ये गोदाम में खुद तो नहीं जाके बैठेगी ना, गोदाम पे जाके बैठ जालबाज बिछा के जो दूसरे पार्टनर से बोलेगा पता नहीं क्या अमल कर रही है, शौहर को बोलो गोदाम में से जो थोड़ा सा माल है ना इतना एक बंडल वो ला के रख दे, तो वो सामने रख के फिर उस पर कर देना मेडिटेट,
चलो खैर समझा दिया है, वो खुद ही कर लेगी, गोदाम तेज है। बुर्ज खलीफा आप भी कुछ कर लो, कोई नौकरी कर लो। बंडल के कुछ बंडल के कपड़े सामने रख लो, जैसे जो बंडल हाँ बंडल के कपड़े सामने रख के जा नमाज बिछा के बाकी शहजाद भाई समझा देंगे। ठीक है। और शाह साहब 5 दफा सुबह था 5 दफा शाम था, अब इसको इसको किसने टाइम वो भूल जाओ। आप लाइव देख लीजिएगा, अभी मैंने पार्ट टाइम डेज और क्या कहते हैं कितने दिन करना है सब चीजें अभी बता दी। टोपी भी लगा लेना, अभी आप लाइव तो बता दो टोपी भी लगा ली है, ठीक है ना भाई। हाँ मैं पूछ रही हूँ, 5 दफा सुबह था 5 दफा शाम था, वो बंद हो गया है? नहीं वो बंद जी जी वो बंद हो गया है, ठीक है ना, वो बंद है, ये चालू है अब, रोज के 10 गाहक भिजवा। ठीक है सर जी, ठीक है सर, ठीक है ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक है ओके। और टोपी भी पहननी है? टोपी पहनेंगी क्या? पहनेगी क्यों नहीं, वो भी तो पहना हुआ था, तो ये भी पहनने की क्या है। ठीक है बाजी, टोपी पहन लीजिए। हाँ टोपी पहन लेना जी जी जी, ठीक है बाजी। और इनको मनी दम लेना है, बता दो ये कहीं लड्डू ही लेती रहे उस तरह। हाँ 100 का नोट रख के, 100 का नोट रख के, मनी दम है, पार्ट टाइम है, 2 बार है, रोजाना 20 दिन के लिए। ठीक ठीक है, ठीक है, मैं सुनूंगी, मैं सुन लूंगी लाइव, बस वो थोड़ा सा वो बारिश की वजह से डिस्टर्ब। हाँ ठीक है वो सुन लेना, व्हाट्सएप ग्रुप में चले आपको, ठीक है ना, व्हाट्सएप ग्रुप में जाके समझा देना, वो समझा दे। ओके चंदा, ओके खुदा हाफिज, थैंक यू शाह, थैंक यू वेरी मच, ओके अल्लाह ताला ब्लेस, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी जो मेडिटेशन थी वो 26 डेज की थी, और मेरे काम के लिए था कि मेरा नाम मरियम है और नया काम लगवा दो। तो शाह साहब एक तो पहली ही जो लड्डू दम मैंने किया था 3 टाइम्स दिन में शुरू जब किया था तभी काम उसी दिन ही आया था ये कपड़ों का ना, तो वो भी कोई खास चला नहीं, यानी किसी के थे और हमने सिर्फ उसको बेचना ही था, किसी की इन्वेस्टमेंट थी तो वो भी नहीं हुआ। हेलो ठीक है आगे बोले, आप बोलते रहे मैं सुन रहा हूँ। और दूसरा ये कि जी, और दूसरा ये कि फ्रिज का बोला था तो फ्रिज के पैसे तो आ गए लेकिन फ्रिज नहीं आया। तो फ्रिज के पैसे आ गए तो फ्रिज तो आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। फ्रिज का क्या किया था वो बता दे। फ्रिज का कुछ नहीं किया था, आपने बोला था कि फ्रिज ले लो, 2 अदद के हिसाब से आपने बताया था ना, तो फ्रिज ले लो ना। नहीं एक मिनट, जो अम्मी दे रही थी फ्रिज वो जी जी वही, उसी के पैसे अम्मी ने दूसरे दिन तो भेज दिए थे, लेकिन वो असल में किराए जो है वो बहुत ज्यादा आ गए, तो आसिफ ने उसमें से मतलब के थोड़े से यूज कर लिए, यही तो वो दिक्कत अभी है। वही पे ही लटका हुआ है, वो दिक्कत है ना, ये जो फ्रिज के पैसे बोले थे तो फ्रिज ले लेना था जी, तो मैंने काफी कहा लेकिन क्या कह सकती, उनके बैंक का अकाउंट में आए तो उन्होंने बस। अब बोलोगे फ्रिज के पैसे पूरे कर लें, फ्रिज ले लें, फ्रिज नहीं है आपके पास ना? नहीं चाचा घर में तो फ्रिज है लेकिन आपने कहा अपना ले लो, तो अपना ही फ्रिज है ना, तो अपना पराया क्या होता है बोलो। ओहो मतलब के
नहीं आपने कहा अगर फ्रिज है भी ना तो भी ले लो। ये दो एक मिनट देना, ये दो दत्त की हैं और ये एक स्टेप आगे चल रही थी और इनको भी फ्रिज की ऑफर अम्मी की तरफ से आई थी, तो हमने कहा था कि फौरन ले लो फ्रिज, छोटा सा ले ले फ्रिज, जिस टाइम पे मेरे पास आया था फ्रिज। हाँ छोटा सा फ्रिज ले ले, ठीक है, या छोटा फ्रिज ले लें या छोटा सा एक कैबिनेट ले लें, छोटी सी कैबिनेट हो, सिर्फ एक ले लें, सस्ती सी ले लें, कि ये भी एक तजर्बा है। ज़्यादा बात ये है कि ये कैबिनेट भी मैंने बोली हुई है छोटी सी ही, लेकिन वो भी नहीं है। नहीं तो वो फ्रिज के पैसे तो पड़े हैं तो उसमें से कैबिनेट ले लो ना। नहीं वो तो मैं कर लूंगी, लेकिन मैं वैसे ही आपको बता रही हूँ कि ये भी पिछले कितने महीनों से ये बात चल रही है लेकिन वो भी काम नहीं हो रहा। तो वो काम से मतलब वो करेंगे तो होगा ना। जी पर और दूसरी चीज ये कि आप जो है ना 10 ग्राहक की मेडिटेशन शुरू कर दो। ठीक है ये जो कर रही हूँ ये रोक दो। हाँ ये रोक दो कि काम तो आ रहा है मगर काम बन नहीं रहा। अब क्यों नहीं बन रहा ये एक अलग मसला है कि वो कपड़े आए वो नहीं बिके, फ्रिज के पैसे आए फ्रिज नहीं लिया, तो देखने वाली चीज ये है कि कहाँ पे गलती हो रही है इसमें, कि काम तो जो मेडिटेट कर रहे हैं वो तो हो रहा है बट वो आगे कुछ नहीं हो रहा, समझ रहे हो आप शहजाद भाई, है ना। ये है चक्कर। तो आई वुड से के शहजाद भाई वजीफा चेक कर लो, इनकी मेडिटेशन चेक कर लो, नहीं ये चेक करने वाला काम है, कहीं कहीं कोई ऐसी चीज हो रही है जो उस चीज को ब्लॉक कर रही है, हो रहा है बट पूरा नहीं हो रहा। जिस टाइम पे ये क्या कहते हैं पहले कौन सा काम था बाजी, कपड़े का, मतलब विजुअल ब्रेक ले लूं, आप इतना लगे पहला जो था कपड़े का ना, ये कपड़े का नहीं था ये धोबी का काम था, कपड़े धोबी कपड़े से धोबी तक, ठीक है ना। हाँ करो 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 कपड़े का ये काम। पहले जो मेडिटेशन थी वो तो गाड़ी की थी ना, तो वो हटवा के आपने ये दी कपड़े के काम की, ये के कपड़े के काम की नहीं, के मुझे नया काम लगवा दो। ठीक है नया काम लगा, नया काम आया जरूर, घर पे भी कपड़े आ गए लेकिन वो कोई उससे कोई फायदा नहीं हुआ, घर पे तक चीज भी आ रही है लेकिन वो हो ही नहीं रहा। घर पे जब कपड़े आ गए तो उसके बाद उसके बाद उन कपड़ों को मैं बता दूं, उसके बाद मैं बताऊं क्या किया उन कपड़ों को, उन कपड़ों का ये किया इन्होंने पोछे की टाकियां बना के इस्तेमाल कर ली, आगे बोलो। ठीक है उसके बाद ये हुआ यार, ठीक है ना। नहीं उसके बाद लट्टू का क्या किया था, शाह साहब ने कहा था कंटिन्यू करना, मैं कंटिन्यू कर रही हूं मेडिटेशन। काम क्या हो गया, क्लिक नहीं हो रहा, यानी कि हो रहा है काम, मेडिटेशन पूरी हो रही है मगर वो यानी कि सर नहीं लग रहा, इट्स नॉट मैनिफेस्टेड, मैनिफेस्टेशन नहीं हो रही उसकी, मेडिटेशन इज वर्किंग कि जब भी काम आ रहा है ना, काम आ गया लेकिन कुछ हो नहीं रहा आगे से। क्या सब ये हमेशा ऐसे ही होता है, जब गाड़ी ही कह रही थी तब ख्वाब भी गाड़ियों के काफी आ रहे थे, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन इसीलिए आ रहे थे, खा भी ना रह जाए वो, पर गाड़ी तो आएगी कुछ भी कर लो, खा भी रह जाए। लेकिन मैं आपको बताऊं जब मैंने ये ट्रायल्स का स्टार्ट किया था तो आपने सबसे पहला मुझे एक मेडिटेशन दिया था कि मेरे शोहर के की दुकान की सेल 26,000 से ज्यादा रोजाना कर दो, तो फिर मैंने आपको कहा था कि उनकी दुकान का मसला हो रहा है, प्लॉट का मसला हो रहा है, तो आपने मेरी मेडिटेशन उस वक्त जो है ना वो चेंज कर दी थी। तो उसके दूसरे ही दिन आपने कहा कि जब 26,000 कर दो, तो पहले आपने कहा 30,000 कर दो, फिर आपने कहा 30 बहुत ज्यादा है 26 कर देते हैं, लेकिन एक दिन छोड़ के ही ना आसिफ की जो अर्निंग हुई ना उस दिन 30,000 ही हुई थी, वो एक दिन ही हुई। एक मिनट दोबारा
क्या कह रही है यार, ये तो काम की बात है। शाह साहब आपने सबसे पहले जो मुझे ट्रायल दिया था ना, उसमें आपने कहा था मेरे शोहर की दुकान की सेल 26,000 कर दो, ठीक है, 26,000 से ज्यादा रोजाना कर दो। तो आपने मुझे ये दिया था, तो उसके बाद मैंने ना दोबारा कॉल की थी कि इनकी ना दुकान का मसला हो रहा है, ये वो हटवा के प्लाजा वगैरह बनाना था, तो वो उस चक्कर में आपसे मैंने चेंज करवा दी थी। तो आपने कहा कि ये छोड़ के पहले वो कर लो ताकि दुकान तो बची रहे ना, फिर ही अर्निंग होगी। तो सबसे पहले आपने, आपके मुंह से ये निकला था कि 30,000 कर दो, 26 की जगह 30 निकला था, 26 की जगह 30 निकला था। तो वो अगले ही दिन खुद ब खुद ना 30,000 ही अर्निंग हुई थी उनकी। और वैसे नॉर्मली कितनी होती है? नॉर्मली तो अब 12-13 इस तरह डेली। क्या ख्याल है शहजाद भाई? लेकिन शाह साहब एक बात है कि जब जी जितना भी अर्न कर लें, लेकिन इनके पास कुछ भी नहीं बचता, नहीं कुछ बचता समझ तो नहीं किसी के पास, वो मेरे पास भी नहीं बचता, शहजाद भाई को पता है, ठीक है ना, बचता किसी के पास कुछ नहीं जी, है, हर वक्त परेशानी रहती है, सवाए दुम्बे के, और वो भी हर वक्त परेशानी रहती है। हाँ इनको वापस बैक टू डाल दें एक हफ्ते के लिए, नहीं इनको बैक टू उस पे डाल दें 30,000 ना, 26,000 बैक टू 26,000 अगर किया था, दोबारा वही शुरू कर दें 7 दिन के लिए, नेक्स्ट वीक दोबारा बात होगी। किया नहीं था फिर जी, पर किया नहीं था मैंने, जैसा वही बता रही हूँ ना, मैंने उस वक्त अपनी ट्रायल चेंज करवा दी थी क्योंकि इनकी दुकान का मसला हो रहा था, वो प्लॉट बन रहा था ना, प्लाजा बन रहा था। हाँ तो दुकान तो वो कह रहे थे कि प्लाजा बनाना है, इनको हटाना, ठीक है, इसका मतलब ये कि दुकान पे मेडिटेशन बैठ रही है, आमदनी वहां से है। आप शहजाद भाई दिमाग लड़ाओ, मेरा तो दिमाग माउस हो गया है, MOUSE माउस। मेडिटेशन दुकान पे भी नहीं बैठ रही, वो आपने बोला था तो उसी दिन हुआ था जी, वो किया कुछ भी नहीं था, किया कुछ भी नहीं था इन्होंने। वाह, वो पता नहीं अब वो बहाव उस वक्त क्या क्या किस मूड में होंगे, क्या चक्कर था, लेकिन उसी वक्त हो गया जो हो गया, ठीक है दोबारा करके देखो। उसके बाद जो मेडिटेशन दी थी ना, हाँ उसके बाद क्या किया था, जो ये हटा के जो उसके बाद जो थी वो आपने बड़े शाह साहब के वर्ड्स मुझे दिए थे, मेरे शोहर को बराबर वाली एक नंबर की दुकान में बिठा दो, ये दिया था सुबह एक दफा शाम एक दफा। तो ये 26,000 शुरू कर दो दोबारा, जो स्टार्ट नहीं की थी उसको स्टार्ट कर दो, 7 दिन करके देखो क्या होता है, लेट्स सी। ठीक है, तो सुबह एक दफा शाम एक दफा, यस वो जैसे मैंने कहा था उस वक्त एग्जैक्टली वैसे ही। हाँ इसका चले मैं वो दोबारा देख लूंगी, वो है उसमें रिकॉर्डिंग में है। हाँ ट्रायल्स में देखो। हाँ दोबारा देख लेना, बिल्कुल वैसे आप कर देना उसका। वैसे उसको कर दो। ठीक है, अगर उसमें मनी दम ना बताया हुआ, क्योंकि मैंने यहाँ पे पता नहीं मनी और वो करना है। जी जी वही करना है, लेकिन अभी फिलहाल इस पे मैंने कॉपी पे लिखा नहीं हुआ है कि पता नहीं लड्डू दम था कि मनी दम था। शहजाद भाई बैठे कैसे ऐसे? भाई टेलीफोन को ऊपर रख ले, कहीं जेब में डाल ले, जेब नहीं है ऊपर, जेब है, जेब है, जेब में, जेब में उल्टा करके डाल दो बस, जेब में टेलीफोन को ऐसे करके डाल दो, ऐसे करके। हाँ अब बोलो जी, वाजी अब आवाज आ गई सही जी, माइक्रोफोन करीब हो गया इसको, जाके कैसे बैठो, माइक के अंदर घुसे जा रहे, कैमरा कैमरे के फ्रेम से बाहर, इधर भी बोल रहा है उधर भी बोल रहा है। हाँ जी बोले। हाँ बोलो यम्मा यम्मा जी। शायद ठीक है, मैं यही करना शुरू स्टार्ट करती हूँ, 26,000 से जायद। हाँ जो भी था वो उसको स्टार्ट कर दें, और फिर 7 दिन बाद बात होगी, ठीक है चंदा? ठीक है 7 डेज़ बाद, ठीक है सही है, ठीक है। और शाह साहब एक और बात पूछनी है कि जो हम ट्रायल्स वाले हैं वो अगर मनी दम अगर आप लोग दे रहे हैं तो हम लड्डू दम कर सकते हैं? हाँ कर ले, कोई दिक्कत नहीं है,
क्योंकि आप आपका ट्रायल्स वाले आप हो, आपका कोई टेस्टेड नहीं है अभी तक। बाकी उफ वाली बाजी का ये कि तरीका टेस्टेड है, यानी कि वो जो है एक प्रैक्टिस बन रही है ना, तो उसको रिस्ट्रिक्शन है। बाकी आप लोगों के ऊपर तजर्बे हैं अभी ना सबके ऊपर, तो तजर्बे के लिए तो कुछ भी करते रहे, और अपनी तरफ से भी चाहें तो कोई और आइडिया हो तो ट्राई करके देखें। ठीक है, मैं यही सोच रही थी आज कि मैं यही स्टार्ट करती हूँ, जो ये 26,000 वाला था ना, मेरे में तो कुछ नहीं टिक रहा, तो यही मैं स्टार्ट करती हूँ। हाँ ये यही है कि आप पे टिक नहीं रहा तो ये करके देखो। चलो सही है, ठीक है ना, या मैं ठीक है चंदा, ओके फिर, ओके खुदा हाफिज़। दद्दा के पास दिमाग है, पता नहीं कौन है, हरीम खान लिख रही है, दद्दा के पास दिमाग है। जी बोलो चंदा, डन हो गया है? जी मेरे पास क्या दिमाग क्या है? वो कह रही है दिमाग है इनके पास। ओके, लौंडे लग रहे हैं, टेलीफोन जेब पे डाले हुए ना बिल्कुल। कराची में ऐसे फिरो तो वो मोबाइल कोई छीन के ले आता है, पता नहीं किसी की कल छीनी है, कोई बता रहा था मोबाइल छीन के ले गए। हाँ पता नहीं कौन था। ठीक है डन हो गया, ड्रामा क्वीन डन है, ठीक है ना, done. चलो ठीक है, ओके चंदा, ओके खुदा हाफिज़, ओके खुदा हाफिज़, ओके बाय, ओके बाय, ओके अल्लाह हाफिज़, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय बाय। जी आ जाओ उस पे, जेब में रहने दोस्त, क्यूट लग रहा, क्यों गुलाब चंद, बाबा क्या हाल है डार्लिंग? अब मेरी आवाज इधर से आ रही है? वो क्या कह रहा है बाबा उसमें चैट में, दद्दा लव्स हुक्का यार, बात हो गई यार। सबसे बेस्ट जो था ना हुक्का बाज वो उधर का था, स्मोकी का ना। स्मोकी क्यों आपको याद आ रहा है? स्मोकी का एक्सपीरियंस बहुत जबरदस्त था, इट वाज अ गुड लाफ। मुराद भाई गरम ओडी में बैठे हुए पसीने में चपा चप, जब दूसरे दिन जब मिले कर रहे साली कमीज जिसम से चिपक गई थी, उतर नहीं थी, इतनी गर्मी थी, मैंने कहा यार हद हो गई है। ठीक है ना, इल्लल्लाह, इट वाज अ गुड एक्सपीरियंस, इट वाज अ वेरी गुड एक्सपीरियंस। चलो ठीक है, ये तो डन हो गया ना, हो गया बस, ठीक है, ये तो फारिग है, रैप अप, रैप अप और छुट्टी, कल इंशाल्लाह रात में शायद, कल दिन में दोबारा कोर्टयार्ड, टाइमिंग चेंज हो गए, आफ्टरनून डन। जी आप कौन? हेलो कौन? बाकी कल तो कोर्टयार्ड, मंगल को उसी तरह दम होगा, टीवी है। हाँ तो फिर मुझे समझ में नहीं आ रहा, शहजाद भाई आप बोलो जरा, मैं बात कर लूं जी। ठीक है, बाकी ट्रायल्स का, अच्छा ट्रायल्स का मसला एक आ रहा है और वो मैंने बात भी करनी थी, अच्छा हुआ अभी याद आ गया। ट्रायल्स एक्स ग्रुप, वाई ग्रुप और एक्स वाई ग्रुप, जो मेंबर्स एक्टिव नहीं हैं वो एक्टिव हो जाएं, क्योंकि प्रॉब्लम ये आ रही है कि ड्रामा क्वीन जो है वो जब मैसेज डाल रही हैं तो कई लोग एक्टिव नहीं होते, और वो फिर बाद में एक्टिव होते हैं और वो बाद में बताते हैं। तो ये है कि एक्स वाई, एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप, ये सब जो है थोड़ा सा जो है ना ग्रुप में एक्टिव रहें, कि नेक्स्ट जब ड्रामा क्वीन मैसेज डालेगी तो सब रेडी हों, तो ये चीज़ है, ताकि सब की बारी आ सके। फिर बाद में ये होता है कि वो उस वक्त अवेलेबल नहीं होते, बाद में वो कहते हैं कि हमारे इतने दिनों से बात नहीं हुई। माइक बहुत दूर हो गया आपका, माइक दूर हो गया, बहुत दूर हो गया, ऐसे बोल रहे हो ऐसे, अब ठीक है। ऑडियो तो नहीं छेड़ी आपने वहाँ से? जी ऑडियो तो नहीं छेड़ी आपने वहाँ से? नहीं नहीं ऑडियो नहीं छेड़ी, आपकी ऑडियो कम भी हो गई है, पता नहीं क्यों, मैंने तो नहीं छेड़ी यहाँ से। चलो खैर जो भी है, रैप अप है अभी तो। मिस राशिद क्या हाल है? टोपी का आ रही है खबर, आ रही है टोपी की, तो ये चीज है। बाकी निशा जी आखिरी कोई वर्ड्स, रैप अप करें।
मौके की मुनासिबत से जो है जाती हूँ मैं जल्दी है क्या बस ठीक है ठीक है मौके वर्ड्स ऑफ विजडम ठीक है ना जाती हूँ मैं जल्दी है क्या। और मैं एक और बात बता दूँ, नेगेटिविटी खुदा को मान, कोई अल्लाह रसूल का नाम ले ले, कोई कुछ यानी कि जो जो का ख्याल कर ले, किसी का भी ख्याल कर ले, इतना बड़ा टब आइसक्रीम का यार हद हो गई है। वो खाया मैंने गला खराब, वो उसी वक्त जब आया था उसी वक्त मैंने चमचे से आइसक्रीम का, तो मैं शदाई हूँ ना, जिस तरह शहजाद भाई जो है, ये जो शहजाद भाई है ये इधर ही है ना, ये मेरे ख्याल से इधर ही है, आई थिंक नहीं इस तरफ है, इस तरफ है, हाँ शहजाद भाई जिस तरह का आदमी है उस तरह के लोग जो है क्या कहते हैं, जैसे ये शीशे के शहदाई है, मैं जो हूँ आइसक्रीम का ठीक है ना, ये बस ठीक है। और बाकी ये कि क्या कहते हैं उसे, कोई ऐसी चीज़ हो तो नमकीन खाने को ले आया करो, वो ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत आइसक्रीम के, ठीक है ना। ठीक है तो ठीक है शाह जी, लेकिन एक बात है, वो आइसक्रीम थी बड़ी स्मूथ, वो स्मूथ चॉकलेट एंड वनीला थी, वाओ। अभी भी सोच रहा हूँ तो गला कह रहा है कि बस कर, लेकिन नीयत कह रही है अब खा ले क्या होगा ठीक है ना, बट इट वॉज गुड इल्लाह ठीक है। और बाकी दैट्स अबाउट इट मेरी तरफ से, खुदा हाफिज़। ट्यूसडे को दोबारा दम का प्रोग्राम है, तवज्जो दुआ और तवज्जो की पोस्ट रिस्टोर कर दी गई है, दैट्स अबाउट इट। दुआ और तवज्जो की पोस्ट जो है ना वो दो जगह रखेंगे, एक दम वाली जगह और एक उधर, मर्जी है जो जहाँ करना चाहे। बहुत सारे लोग फेसबुक पे नहीं है तो उनके लिए दम वाले प्रोग्राम में वो कर लेंगे, और ये हर दम वाले प्रोग्राम में शहजाद भाई दुआ भी करवाएंगे, ठीक है ना, इल्तिजा करेंगे ना अल्लाह की बारगाह में, कम से कम 3 मिनट की दुआ होगी बावाज ठीक हाँ क्यों नहीं, ये तो काम, ये तो करने वाला काम है, क्यों क्यों स्ट्रीट लाइट होना चाहिए ना, स्ट्रीट लाइट है, हीरम खान है, ये जो भी है। चलो वो आ गया, मैं ज़रा सा देखूँ, आप जब तक बातें करो मेरे को 2 मिनट दे दो, कोई आया है। अच्छा आप बोलो। बाकी मैं जो है वही बात कर रहा था कि एक्स वाई ग्रुप, वाई ग्रुप और एक्स ग्रुप, ये इनको मसला ये है कि अगर ये अवेलेबल नहीं होंगे तो फिर इनको जो है वो फिल्टर आउट करना पड़ेगा, क्योंकि बार बार वो ये क्या कह रही है, मुझे डरावने ख्वाब आ रहे हैं बहुत। ओके नक्श चेंज कर लो दुम्बे, बंद हो जाएंगे, कोई ऐसा वो नहीं है। और बाकी तो बाकी सब वही है, ये दुम्बे ही लगी हुई है ख्वाब का, बाकी तो सब ठीक है। यस और कल कोर्टयार्ड, आज कॉल्स जो हैं अभी लेंगे, शाह साहब आएंगे तो वो अनाउंस कर देंगे ड्रामा क्वीन प्री बुक कॉल्स का ना, कि वो किस टाइम पे लेंगे, और उसके बाद फिर जो है क्या कहते हैं दम की कॉलें भी जो हैं वो अभी जिसने वो लाइन ने वो जैसे करना है। अभी कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्या हुआ इंटरेस्टिंग? अभी देखना ना, मेरे पीछे नजर आ रहा है बलून जी, ये इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये किसी ने भेजे हैं फ्रॉम यूके, उनकी बेटी की दुबई में नौकरी लगी है, हाई एंड नजर आ रहा है जी, स्माइली जी। देख लो बलून ही बलून है, ठीक है ना अलबत्त इसको आगे कर दो, नजर आ रहा है सबको, आ रहा है नजर। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच कार्ड। ये कौन लफंटर है? ये लफंटर, ये लड़कियां हैं वो यूके से, इमान हाल। एक विलन रिटर्न्स, वो एक मूवी थी बॉलीवुड की, उसमें विलन होता है वो ऐसे बैलून रखता है। हाँ और ये जो कार्ड है फयाज भाई की तरफ से फ्रॉम यूके, अगर पढ़ने में नहीं आएगा क्योंकि कैमरा बहुत दूर है, इसके लिए मुझे कैमरा स्वैप करना पड़ेगा जो कि मैं कर देता हूँ अभी। ये है जेरा, नजर आ रहा है सबको,
एवरी वन कैन रीड इट, फयाज शाह। ये फयाज भाई है, उनकी बेटी की नौकरी लगी है दुबई में, बड़े मुश्किलों से लगी है या लगवाई है जो भी है, बट इट वॉज़ वेरी डिफ़िकल्ट, ठीक है ना। और वो भी टाइमिंग पे भेजा है उन्होंने, तो बेस्ट वर्क ऑन द बिग स्टेज हो गया है, ठीक है ना। ये कार्ड आ गया है, और इसके साथ जो है एक और अजीब सी चीज़ है जो कि मैं दिखा रहा हूँ, ये बास्केट है, ठीक, ये बास्केट, ये है बास्केट, जैसे आपको नज़र आ रहा है, ज़बरदस्त ना, आपको नहीं मिलेगा इसमें से कुछ फिक्र ना करो, ठीक है ना। अगर शीशे वाली प्रोजेक्ट होती तो आपको देता मैं जी, ये चीज़ है। तो देख लें, इसके अंदर टॉब्लरोन भी है, सेब भी है, एप्पल भी है, चॉकलेट भी है, बिस्किट भी है, और सब कुछ है। और बेचारा ड्राइवर जो है वो कह रहा था कि मुझे आपने रुला दिया, मैंने कहा यार शुक्र कर मैंने फ़ोन उठा लिया। तो ये चीज़ है, तो दिस इज़ इट। मुझे जो चीज पसंद आई है वो ये बलून नजर आए, पसंद आए। आपकी आवाज चली गई है। मुझे जो चीज पसंद आई है वो बलून पसंद आया। ये देख लो मेरे साथ मेरे बलून, मैं और मेरे बलून। नोप्स। क्या आपकी आवाज नहीं आ रही? अरे मैं बोल ही नहीं रहा कुछ यार। अच्छा बोल नहीं रहे। अब मैंने जितना खेलना था इसके साथ खेल लिया, मेरी हो गई है बस इससे, ठीक है ना। देख लो बलून सब यार, लफंटरों को देखो, सोच रहे हो यार ये शेख है हमारा जो गुब्बारों से खेल रहा है, क्यों शहजाद भाई, है ना। आपकी आवाज नहीं आ रही या जवाब नहीं दे रहे, क्या आवाज नहीं आ रही? कमेंट पढ़ रहे हो क्या? आवाज नहीं जा रही मेरी क्या? हेलो, आवाज गई भी आपकी। माइक का वो यूट्यूब पे जा रही है, आपको नहीं जा रही? हाँ अब आ रही है। हाँ यूट्यूब आपकी आपकी तरफ बंद हो रहा है, यहाँ पे आवाज आ रही है यूट्यूब पे। तो मेरी तरफ से बगैर हिलाए जुलाए कैसे खुली है आवाज? मुझे नहीं पता, मैंने तो कुछ खोला ही नहीं है। मैंने आपका माइक हिला तो आवाज चली गई, तो आपका माइक हिलने से मेरे इधर का क्या था? नहीं मैंने माइक मुझे वो समझ नहीं, मैं बोल नहीं रहा था कुछ भी। और जो आप कह रहे हो कि मैं बोल नहीं रहा था, वो भी मैंने यूट्यूब से सुना है। तो आवाज यूट्यूब पे आ रही थी, यूट्यूब पे आवाज आ रही थी, लेकिन बहरहाल शाह जी करें। अब आ रही है आवाज? आवाज आ रही है, आवाज तो पहले भी आ रही थी, मैंने तो कुछ किया ही नहीं। एक तो ये बड़ा ऑडियो का ये बड़ा दिक्कत है, पता है अजाब है ऑडियो। चलो ठीक है, बाकी एक स्कोर को वीडियो बना के भेज देनी पड़ेगी इसकी, वो शुरू होगी ना, हाथ पैरों में नमी आ गई होगी, कांपना शुरू की वीडियो आ जाए तो मैं डाल दू, ठीक है। वो एक अलग ना चाहिए, सारे ही ना चाहिए, ड्रामा क्वीन भी पहुंच गई है गुब्बारे देख के। चलो ठीक है, ओके, और बाकी लव यू ऑल, इंशाल्लाह मिलेंगे कल कोर्ट यार्ड में। कोई कहा सुना देखा गया कोई गलती मेरी तरफ से तो माजरत, शहजाद भाई की तरफ से है तो उन्होंने जानबूझ के किया था, ठीक है ना। बाकी मेरी तरफ से भी आवाज नहीं आ रही है आपको ना? टेक केयर और बाय बाय। आवाज नहीं आ रही ना है? मेरी आवाज आ रही है? नहीं मुझे मेरी आवाज नहीं आ रही आपकी, मेरी आवाज आपको जा रही है? नहीं, बीच में कट जाती है बार बार। अब आ रही है बिल्कुल क्लियर और बिल्कुल बगैर। हाँ तो इसका मतलब डस्ट उसके अंदर चली गई है। मैं ये कह रहा था उस वक्त के हमारी तरफ से खुदा हाफिज, बाकी मेरे कहने सुनने में बताने में कोई गलती हो गई तो माजरत, और इनकी तरफ से अगर इन्होंने कुछ कहा है तो जानबूझ के कहा है। अब आवाज आ गई ये आवाज क्लियर आ गई है ना, ठीक है। वो देखो एक और आ गई, साइन आउट वाली बाजी यार, टीथ वाली बाजी, और दो है नाम, एक अडॉप्टेड है एक टीथ वाली बाजी। टीथ वाली बाजी सही है। चलो ठीक है, ओके, काफी हंसी मजाक हो गया साला, ये ट्रायल करेंगे
ओके खुदा हाफिज़ खुदा हो गया ओके खुदा हाफिज़ खुदा हाफिज़।